Hello. South America. And this is, I said that South American plate. And here we have, I said that Nazca plate. And it is moving, I said that eastward. And the South American plate is moving westward. You can see, like I said, this is your, I said that mid-oceanic ridge. And you know that earlier South America and which plate? African. These two plates were, I said that, together, and then they started diverging, and then African plate is here and South American plate is moving westward. Similarly, North American plate is moving westward, and then Eurasian plate is moving, Europe and Asia together moving eastward. It is clear. और ये पूरा पैसिफिक प्लेट है, यहाँ पर भी क्या हो रहा है, डाइवर्जेंस. ये पैसिफिक प्लेट एंड दिस इज योर नाज़का प्लेट. एंड नाज़का प्लेट इज मूविंग, इफ इट इज डाइवर्जिंग देन द पैसिफिक प्लेट इज मूविंग वेस्टवर्ड एंड नाज़का प्लेट इज मूविंग ईस्टवर्ड. इसका मतलब है कि यहाँ पर साउथ अमेरिकन प्लेट एंड विच प्लेट, नाज़का ओशियानिक प्लेट इज कन्वर्जिंग. यस सर, विच आर द टू प्लेट्स आर कन्वर्जिंग? नाज़का एंड विच वन आई सेड दैट? South American plate. And you have been able to see that Nazca plate is moving eastward. Yes or not? And South American plate is moving westward. And if I say that Oceanic plate is made up of basalt. Kiska bana hota hai? Basaltic rock. And continental plate is made up of granite. When the two plates are converging, or suppose karo both plates are granite ka ho. Dono plates kitne kiske bane ho? और कॉन्टिनेंटल हो, तो ग्रेनाइट की डेंसिटी होती है 2.7 पर ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, और ओशियानिक प्लेट जो बेसाल्ट का है उसकी डेंसिटी होती है 3 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब. सो इफ आई सेड दैट व्हेन द टू कॉन्टिनेंटल प्लेट्स आर व्हाट, और नीचे में क्या है, एस्थेनोस्फीयर जिसके ऊपर फ्लोट कर रही है. व्हेन द टू कॉन्टिनेंटल प्लेट्स विल कन्वर्ज, दे हैव द सेम डेंसिटी, सो दे ड्यूरिंग द कन्वर्जेंस दे विल कोलाइड. यस सर, बट वन इज ओशियानिक एंड अनदर इज आई सेड दैट कॉन्टिनेंटल. तो ओशियानिक प्लेट ज्यादा दबाव देगा, इसकी डेंसिटी ज्यादा है. सो ड्यूरिंग कन्वर्जेंस ओशियानिक प्लेट विल सबडक्ट बिलो. यस आर नॉट? इंस्टेड ऑफ कोलाइडिंग दे विल व्हाट? सबडक्ट बिलो. सो यहां पर क्या देखेंगे आप, दिस नाज़का प्लेट व्हेन इट इज मूविंग एंड टुवर्ड द साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंटल प्लेट, देन दिस नाज़का प्लेट विल सबडक्ट बिलो व्हाट? साउथ अमेरिकन. विच वन? Continental plate. And this is, I said that this is your South American continental plate moving eastward, and this is your Nazca plate moving eastward, and it is moving westward, and during the convergence this is subducting below. Yes or not? Dhyan se. Aur ye kya hai aapka? Pacific Ocean. Is it clear? जैसे ये नीचे जाएगा तो देर विल बी वॉट हैपन? यस टेल मी. सम काइंड ऑफ स्क्रैच. वॉट विल कम? सम स्क्रैच विल टेक प्लेस, एंड ड्यू टू दैट स्क्रैच सम सेडिमेंट, जैसे जैसे नीचे जाएगा ड्यू टू दैट स्क्रैच सम सेडिमेंट विल कम, एंड दिस सेडिमेंट्स आर नोन एज, आई सेड दैट एक्रिशनरी वेज सेडिमेंट. एक्रिशनरी वेज सेडिमेंट. विच सेडिमेंट आई सेड दैट? एक्रिशनरी वेज सेडिमेंट. एंड व्हेन दिस साउथ अमेरिकन प्लेट इट इज कन्वर्जिंग, दिस टाइम दिस सेडिमेंट हैज कम इनटू एग्जिस्टेंस. अब यहां से क्या हो रहा है, रिवर इज डिपॉजिटिंग द सेडिमेंट इनटू दिस, एंड द रिवर डिपॉजिटेड सेडिमेंट, एंड द रिवर डिपॉजिटेड सेडिमेंट इज ऑल्सो इन दिस रीजन. And this sediment in, I said that in large amount. So there is another sediment is this, and its name is, I said that what? River deposited. And these two deposited sediment along the coast of, western coast of South America, together known as, I said that geo
sink line. Together known as what? Yes. So which are the two sediments we are able to see? Accretionary wedge sediment and river. Which sediment is more? River deposit sediment. And these two sediments together known as, tell me. And ye kab se ho raha hai? Since last I said that 60 to 70 million years. It is happening since last? Yes or not? Suppose karo ab ye portion yahan aa gaya. When it is going down, then it will come closer. And jaise hi come closer hoga, if I say that, if it is, give me this copy. Suppose it has been deposited here, and this geosyncline is deposited over there, or ye plate aise ja raha hai, then what will it do? It will put in a pressure, compressional force, and compressional force will make it to buckle into fold mountain. Yes or not? Buckled into? And there will be a formation of which? And this mountain. Which one? And this mountain. Thank you. So, you are able to see that, or this process started how many years ago? 60 to 70 million years ago. And you have been able to see, then this is buckling into, what I said that what? Ye buckle hokar kaisa ban jayega? And this sediment will remove away. Or ye plate further niche aa jayega. Is it clear? Yes or not? Clear? So, kya dekha aapne? On the western part of South America, formation of what? North to south. Extension is what? And how many years ago? 60 to 70 million years ago. Samajh mein aa raha kya bola maine? Dhyan se sunenge. Around 60 to 70 million years ago. Yes? Around 60 to 70 million years ago, Nazca plate moving eastward, denser Nazca oceanic plate moving eastward, and then less denser South American continental plate moving westward. So denser Nazca plate subducted below, and during the subduction there is two types of sediments, accretionary waste sediment and under the compressional force buckled into the fold mountain of Andes. Buckled into the fold mountain of Andes, extending north to south. North to south. Getting my point? Or jaise ye extend hua, to dhyan se dekhenge, yahan pe again deepest part of the ocean. And this is known as, I said, that oceanic trench. Oceanic. To kya hai oceanic trench? Near to the coast hota hai, away from the coast? Near to the coast, jahan pe subduction ho raha hai. Yes or not? And which subduction? Oceanic continental subduction. One ocean, another is what? So ocean and continental convergence, two types of convergence is taking place. Is it clear to you? Yes. So write down. Aur dhyan se, yahan pe friction hoga. Dhyan se dekhiyega, yahan pe kya hoga? Friction. And friction se temperature raised. And raised temperature causes, I said, that melting of rock. And yahan pe magma banega, and that magma will cause, ye continental wall part ho raha hai, that magma, this is known as granitic magma, and it will cause explosive volcanic eruption. It is clear? Clear? Yadi friction hoga, tabhi to hoga melt. Yes or not? So dhyan mein rakhenge, jab bhi ocean continental converges hota hai, that time there is no 100% friction. Yes, though continental converges mein collision hota hai, wahan pe friction nahi hota hai. So therefore, there will be no magma. Yes or not? And no magma means Himalayan formation kya hua tha? Continental se. Aur ye kya ho raha hai? Oceanic continental. Dikhenge. Around 60 to 70 million years ago, denser oceanic Nazca plate, denser oceanic Nazca plate moving eastward
moving eastward, and converging with less denser South American continental plate, less denser South American continental plate moving westward. During such convergence, denser oceanic Nazca plate subducted below less denser less denser South American continental plate. Kila? तो ये ओशियानिक प्लेट क्या हो रहा है? दिस नाजका ओशियानिक प्लेट इज सबडक्टिंग बिलो व्हाट? दिस इज डेंसर वन, इट इज सबडक्टिंग बिलो. और यहां का डिपोजिटेड सेडिमेंट व्हाट हैपेंड? बकल्ड इनटू, तो लिखिएगा क्या नाम बोला था? Then due to convergence, compressional force buckled river deposited sediment and accretionary wedge sediment into fold mountain of Andes extending yes or not? तो आपने क्या देखा? South American plate is moving what? Westward. And Pacific के अंदर एक कौन सा पार्ट है? Nazca plate is moving eastward. And during the convergence, what happened? Yes, tell me. यहां पे कौन सा सेडिमेंट था? दो सेडिमेंट. जैसे ही ये अंदर गया, that is I said that if it is going on, तो यहां पे खरोच है. खरोच समझते हैं ना, स्क्रैच. And that scratch आपको वहां से ज्यादा दिखेगा नहीं, आप इधर कहीं बैठ जाए. यू कैन सिट इन द मिडल ऑफ इट. तो जब सबडक्ट हो रहा है तो यहां से क्या हो रहा है? दिस ओशियानिक नाजका, डेंसर ओशियानिक नाजका प्लेट इज सबडक्टिंग बिलो. एंड ड्यू टू सबडक्शन व्हाट इज हैपनिंग? सम स्क्रैच. और ये स्क्रैच मटेरियल को क्या बोलते हैं? एक्रिशनरी वेस्ट सेडिमेंट. और साथ साथ में यहां से रिवर ने क्या किया था? सो दिस टू डिपोजिटेड सेडिमेंट, एक्रिशनरी वेज खरोच
Yes? And then river deposit sediment due to the compressional force of these two plates. यहाँ पे क्या बन गया? Yes, tell me. ये deposit sediment buckled into? And what we got? Andes mountain extending north to south. Extending north to south. ध्यान से. अब मैं क्या बता रहा हूं, जब ये फोल्ड हो गया तो यहां की जितनी भी डिपॉजिटेड सेडिमेंट थी, यहां के जितनी भी डिपॉजिटेड सेडिमेंट थी, ऑल दिस डिपॉजिटेड सेडिमेंट व्हाट हैपेंड? रिमूव्ड, बकल इनटू फोल्ड माउंटेन. तो यहां पे दोबारा क्या हो गया? गड्ढा. एंड दैट बिकम्स ओशियानिक ट्रेंच. एंड वर्ल्ड का सबसे लॉन्गेस्ट ट्रेंच तो यहां पर क्या होगा? जस्ट नियर टू एंडेस इनटू द ओशियन देयर विल बी व्हाट? ट्रेंच. और विच कंट्री इज दिस? पेरू. एंड विच कंट्री इज दिस? चिले. एंड दिस ट्रेंच इज नोन एज पेरू चिले ट्रेंच. क्या बन गया यहां पर? टेल मी. और इसकी लेंथ है 6100 किलोमीटर लॉन्ग. वर्ल्ड लॉन्गेस्ट ट्रेन. विच इज द वर्ल्ड लॉन्गेस्ट ट्रेन? यू नो दैट आई एम द मैपिंग में, ज्योग्राफी में, लाइक आई सेड राजा राम मोहन राय इज द फादर ऑफ, आई सेड दैट मॉडर्न इंडिया. आई कांट से फर्दर मोर. नोबडी शुड से फॉर हिमसेल्फ और हर सेल्फ लाइक दिस. लेकिन ज्योग्राफी में जो पढ़ा दूंगा वो हिंदुस्तान में कोई टीचर नहीं पढ़ाएगा. तो दिस यू शुड फोल्ड इट. आप यहाँ पे देखते रहे वहां पे क्या है. सो दिस इज बिकमिंग, आई सेड दैट वर्ल्ड लॉन्गेस्ट व्हाट? वर्ल्ड लॉन्गेस्ट व्हाट? ये समझ में आ गया कैसे बना? यस ऑर नॉट? और यहां पे क्या हो रहा है? टेल मी. फ्रिक्शन से टेम्परेचर रेज्ड. अरे फ्रिक्शन से टेम्परेचर रेज होगा. और टेम्परेचर रेज से क्या होगा? यहां का रॉक मेल्ट, फॉर्मेशन ऑफ ग्रेनाइटिक मैग्मा. एंड दिस ग्रेनाइटिक मैग्मा कमिंग अप एंड कॉजिंग एक्सप्लोसिव. लिखेंगे along the subduction zone क्या बन रहा है? ग्रेनाइटिक मैग्मा ड्यू टू फ्रिक्शन. एंड बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं वो जो रेगुलर क्लासेस में बताया जाता है. लिखेंगे along the subduction zone, along the subduction zone there is formation of granitic magma under high heat and this granitic magma is causing explosive volcanic eruptions, eruptions along the Andes mountain, along the Andes mountain. Mein kya hoga guys, tell me. Volcanic eruptions. Kaisa volcanic eruption? Tell me. Explosive. Yes or not? Jab bhi yahan pe banega granitic magma. Granitic magma is like, you know what I said, that suji ka halwa. सूजी का हलवा समझते हो? सोनट. और सूजी का हलवा और एक तरफ सपोज करो कि बेसाल्टिक मैग्मा. आप लोग शायद जानते ही नहीं होंगे, क्या करूं, यहाँ की हालत ही ऐसी पढ़ाने लायक टीचरों की. बेसाल्टिक मैग्मा जैसे पानी होता है, यदि आप पानी को गर्म करोगे तो फट फट आवाज नहीं आएगी. लेकिन आप सूजी का हलवा पेस्टी है एंड वेन यू आर गिविंग हीट देन देर विल बी वॉट आई सेड दैट दिस सूजी का हलवा और ग्रेनाइटिक मैग्मा विल हैव स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर बॉन्डिंग. छूट नहीं है, ये मिस हो गया तो दूसरे का नोट्स लेके लिख लिया. यहां पे आई सेड दैट दिस गैस वांट्स टू कम आउट एंड हु इज ऑब्स्ट्रक्टिंग? सूजी का हलवा एंड बेसाल्ट नहीं, ग्रेनाइट. एंड देन इट इज कॉजिंग व्हाट आई सेड दैट फट फट. तो आपने देखा होगा ना, सूजी का हलवा इज कॉजिंग व्हाट आई सेड दैट एक्सप्लोजन. छोटे छोटे होते रहते हैं ना. तो आई सेड दैट सिमिलरली ग्रेनाइटिक मैग्मा इज लाइक ए सूजी का हलवा. ही डोंट वॉन्ट टू कम आउट but the pressure makes to come out and comes out with the
एक्सप्लोजन. और बेसाल्टिक मैग्मा इज लाइक वाटर. वाटर में आप कभी पीछे से हीट दे रहे हो तो वाटर बोलता है मैं ऊपर, गर्म पानी नीचे से ऊपर आ जाता है, हॉट कोल्ड वाटर नीचे चला जाता है, तो उसमें फट फट आने की जरूरत ही नहीं होती है. तो बेसाल्टिक मैग्मा डज नॉट कॉज एक्सप्लोजिव वोल्केनिक इरप्शन. बट विच मैग्मा कॉजेज एक्सप्लोजिव वोल्केनिक इरप्शन? ग्रेनाइटिक. और ये कहाँ बन रहा है? यहाँ पर. फिलहाल इतना ही समझा सकता हूँ. इट इज क्लियर? तो देर विल बी विच काइंड ऑफ वोल्केनिक इरप्शन अलोंग द एंडस माउंटेन? एक्सप्लोजिव वोल्केनिक इरप्शन. लिख लिया आप लोगों ने? लाइक कोटोपैक्सी, लाइक COTOPAXI, कोटोपैक्सी, चिम्बोराजो, कोटोपैक्सी एंड आई सेड दैट व्हाट? चिम्बोराजो. विच वन आई सेड? कोटोपैक्सी एंड चिम्बोराजो. तो ये दोनों वोल्केनिक पिक्स कैसे होंगे? टेल मी. वोल्केनिक माउंटेन होंगे. यस आर नॉट? ये कैसा माउंटेन है? फोल्ड माउंटेन, डिपोजिटेड सेडिमेंट जो फोल्ड हुआ था. यस आर नॉट? यहां पे नाजका के नीचे जाने से डिपोजिटेड सेडिमेंट फोल्ड बनकर क्या बन गया? फोल्ड माउंटेन. और ये क्या बन गया? वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट पेरुचिले ट्रेंच. यस आर नॉट? एंड इसके बाद मैंने क्या बताया? यस, टेल मी. इन दिस रीजन ड्यू टू ओशियानिक कॉन्टिनेंटल कन्वर्जेंस, इन दिस रीजन व्हाट हैपेंड? Friction causes melting of, heating and melting of rock, and that rocks makes what? Granitic magma. And that granitic magma is causing explosive volcanic eruptions in the which region? Andes mountain. Kya yahan pe earthquake aayega? Arey, volcanic eruption hoga pehle usi se aayega. Abhi yadi main dhyan se ye haath, matlab main apna haath nahi, ek sole ke yaad aa jata hai. उसके डायलॉग सो ये हाथ दे दे मेरे, मुझे कुछ भी क्या मैंने क्या बोला? ये हाथ कैसा दिख रहा है सभी को? अपने अपने पाम कैसा दिखता होगा? स्मूथ कैसा दिखता होगा? स्मूथ. लेकिन यदि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से जाकर देखोगे देन यू विल बी एबल टू गेट व्हाट? हिल्स एंड वैलीज. हिल्स एंड, और आप लोगों के गाल भी वैसे दिखता होगा, बड़ा चिकना है. लेकिन वहां पर भी क्या है? हिल्स एंड वैलीज. यदि यहां पे ऐसे चिपका दिया गया तो इसका हिल्स और इसकी वैलीज आपस में इंटरलॉक्ड, तो क्या यहां पर भी सरफेस आपस में इंटरलॉक्ड होंगे? और जैसे ही ये आपस में इंटरलॉक्ड होंगे तो क्या होगा? इसमें से सपोज यहां से टूट गया तो यहां से एनर्जी ऐसे जा रहा है, जैसे इट इज गोइंग लाइक दिस प्लेट, दिस इज नाज़का. इफ इट इज गोइंग डाउन और यहां से टूटा so that will be the become the focus of the earthquake and the energy will released and this is becoming the epicenter. So pura ye area full of what? Earthquake. Yes or no? So likhenge whole western coast of South America, whole western coast of South America is full of high intensity earthquake. High intensity earthquake. This is clear? दोबारा मैं बोल देता हूं. South American continental plate किधर move कर रहा है? Westward. And denser Nazca oceanic plate is moving. ये समझा चुका हूं कैसे. When it is moving eastward, the oceanic plate किसका बना होता है? Basalt. Yes, इसकी डेंसिटी ज्यादा होती है. एंड साउथ अमेरिकन प्लेट मेड अप ऑफ ग्रेनाइट, इसकी डेंसिटी कम होती है 2.7. तो ये ज्यादा दबा हुआ रहेगा तो नाज़का प्लेट व्हेन इट विल कम देन इट विल व्हाट हैपन? सबडक्ट डाउन. और जैसे ही सबडक्ट होगा तो देर विल बी स्क्रैच, और स्क्रैच रिलेटेड सेडिमेंट को क्या बोलते हैं? स्टेल में एक्रिशनरी वेज सेडिमेंट. एंड दिस एक्रिशनरी वेज सेडिमेंट बहुत छोटे से अमाउंट में होगा, लेकिन लार्जेस्ट अमाउंट क्या होगा? स्टेल में रिवर डिपोजिटेड. And under the, when this Nazca plate will further move, then it will buckled into what? Fold mountain of Andes. Is it clear?
तो ये किसका बना हुआ? फोल्ड माउंटेन, सेडिमेंट्री रॉक्स का बनता है. किसका रॉक था? सेडिमेंट्री रॉक्स. एंड इन दिस रीजन व्हाट वी आर फाइंडिंग एट द सेम टाइम इन दिस रीजन, यहां से ये मिट्टी हट गई सारी और ये अगेन यहां पे बहुत बड़ा गड्ढा. एंड दिस ट्रेंच, इट इज नोन एज ट्रेंच ऑफ द ओशन एंड इज द डीपेस्ट पार्ट ऑफ द ओशन. कभी भी आप देखिएगा, यदि कोस्ट पे माउंटेन है और वहां पे आसपास में सबडक्शन हो रहा है, तो इसका मतलब वहीं पे नियर बाई क्या होगा? डीपेस्ट पार्ट ऑफ द ओशन एंड इट इज नोन एज ओशियानिक ट्रेंच. और दिस इज द लॉन्गेस्ट ट्रेंच. यदि यहां से यहां तक है तो यहां से यहां तक मुझे मैं क्या मिलेगा? एंड दिस इज द वर्ल्ड लॉन्गेस्ट ट्रेंच. एंड व्हाट इज द नेम ऑफ दिस? पेरू चीले ट्रेंच. तो दो फेनोमेना देखा, फोल्ड माउंटेन देखा हमने एंड देन ओशियानिक ट्रेंच. व्हाट इज द नेम ऑफ दिस ओशियानिक ट्रेंच? पेरू चीले ट्रेंच. उसके बाद बोला कि यहां पर क्या होगा? टेल मी, एक्सप्लोसिव वोल्केनिक इरप्शन. व्हिच आर द टू नेम आई से? कोटोपैक्सी एंड चिम्बराजो. कभी आपने चिंपैंजी देखा है? यदि कोट में जाओ तो सारे काला कोट पहन के तैयार रहते हैं चिंपैंजी. चिम्बराजो, यहां पे हो सकते कोई लॉयर हो, मैं ऐसे ही याद कराने के लिए बोल रहा हूं. चिंपैंजी क्या है? कोर्ट में रेडी रहते हैं, छपट लो. चिम्बराजो एंड विच आर द टू वोल्केनिक माउंटेन्स इन दिस रीजन हाईएस्ट? कोटोपैक्सी एंड चिम्बराजो. कैन यू रिमेंबर इन योर माइंड? कैन यू रिमेंबर? और यहां पे अर्जेंटीना है और हाईएस्ट पीक ऑफ एंडेस माउंटेन इज एकोंका गुआ. व्हाट इज द हाईएस्ट पीक? तो लिख लेंगे इट इज इन अर्जेंटीना. हाईएस्ट पीक ऑफ एंडेस माउंटेन इज विच वन? एकोंका गुआ. ए सी ओ एन सी ए जी यू ए एकोंका. एकोंका गुआ. क्लियर? हाईएस्ट पीक ऑफ एंडेस माउंटेन. क्लियर? एकोंका गुआ. ध्यान से देखिएगा, इफ दिस प्लेट इज गोइंग एंड यहां पे डिपोजिट सेडिमेंट इज फोल्डिंग लाइक दिस, ध्यान से, तो पीछे का पोर्शन उठता है. पीछे का पोर्शन क्या होगा? यस, जैसे हिमालय उठा तो पीछे का पोर्शन तिब्बत उठा. इफ इट इज, आई सेड दैट इफ इट इज गोइंग ऑन देयर विल बी अपलिफ्टमेंट. और ये अपलिफ्टमेंट बस इतना ही समझा सकता हूं, द टर्म इज नोन एज आइसोस्टेसी. आप बस इतना समझना आपको जरूरत नहीं है. आई सेड दैट व्हेन इट इज गोइंग आउट देन इट इज अपलिफ्टिंग. इट इज व्हाट? तो पीछे प्लेटी होगा एंडेस के पीछे? यस होगा यहां पर? यस आर नॉट? तो यहां पर मेरे साथ बोलेंगे एक बोलिवियन प्लेटी एंड प्लेटी ऑफ माटो ग्रासो. विच आर द टू प्लेटीज आई सेड दैट? बोलिवियन प्लेटी एंड प्लेटी ऑफ माटो. अरे माटो, माटी, माटी जानते हो? माटी मीन्स सॉयल. प्लेटी ऑफ माटो ग्रासो, जी आर ए डबल एस ओ. प्लेटी ऑफ माटो एंड विच प्लेटी? बोलिवियन प्लेटी. सो इसका मतलब है कि दिस साइड ऑन द लीवार्ड साइड ऑफ एंडेस माउंटेन विच प्लेटी फॉर्म? बोलिवियन प्लेटी एंड प्लेटी ऑफ माटो ग्रासो. राइट डाउन, ऑन द लीवार्ड साइड ऑफ on the leeward side of Andes mountain there is isostatic upliftment and formation of Bolivian plateau. Formation of which plateau? Formation of Bolivian plateau and plateau of Mato Grasso.
माटो, माटो का तो पता होगा, ग्रासो, GRASSO, इट इज क्लियर? क्लियर? वो सब दिखाया जाएगा अभी यहां पर. गॉट इट? समझ में आ गया? सो यू गॉट एन आइडिया कि कैसे ये आपको एंडेस बना, और हाउ मेनी इयर्स अगो? 62, यस आर नॉट? और हिमालयस 50 to 60. तो जो भी इस रेंज में बनेंगे उस सारे माउंटेन रेंजेस को कहा जाता है अल्पाइन माउंटेन रेंज. क्या बोलते हैं उसे? हिमालय इज ऑल्सो अल्पाइन माउंटेन, दिस इज ऑल्सो अल्पाइन माउंटेन, रॉकीज भी सेम ऐसे ही बना है. इज इट क्लियर? एंड वन माई YouTube चैनल पे सक्सेस पॉइंट IAS Academy पे नॉर्थ अमेरिका 3.5 घंटे का डाला हुआ वीडियो है, उसमें आप लोग जाकर आज क्लास के बाद देख लीजिएगा. क्लियर? उसमें भी सब कुछ ऐसे ही समझाया हुआ है. अंडरस्टूड? सो ओनली दिस वीडियो इज ऑल अपलोडेड ओवर देयर, यू कैन सी. एंड 3 hours 36 minutes का वीडियो टोटल. उसके बाद जिंदगी में नॉर्थ अमेरिका से रिलेटेड कभी प्रॉब्लम नहीं आएगा. सो आई सेड दैट व्हाट, कौन सा चैनल देखना है आपको? सक्सेस पॉइंट IAS Academy. सो कंप्लीटली ओके, शैल आई मूव अहेड? तो फिजियोग्राफी आपको क्लियर हो गया, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस. नेक्स्ट पॉइंट हम लोग थोड़ा सा पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स देखेंगे. पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स मीन्स द कंट्रीज इन साउथ अमेरिका. क्या क्या देखा था यहां पर आपने? फोल्ड माउंटेन, पेरू चिले ट्रेंच, लॉन्गेस्ट 6100 किलोमीटर लॉन्ग, एक्सप्लोजिव वोल्केनिक इरप्शन एंड फुल ऑफ अर्थक्वेक. और हाई इंटेंसिटी और लो इंटेंसिटी? हाई इंटेंसिटी. सो इफ आई वॉच आउट, विच कंट्री इज दिस? French Guiana. Thereafter, Suriname. Able to locate? French Guiana, Suriname, and Guiana. Understood it? Which are the countries I said? French Guiana, Suriname, Guiana. तो कभी कुछ लोग French का French wine पीने के बाद गुनगुनाते हैं, वो ऑटोमेटिक निकलता है, देर इज नो प्रेशराइजेशन. कभी बोलोगे ना, आपसे बोला जाएगा कि यू कैन यू सिंग? सो सर रहने दो, क्या है. एंड इफ दे 2-3 बार फ्रेंच वाइन गया तो अपने आप ही क्या करने लग जाएंगे? यस टेल मी, गुनगुनाना फ्रेंच गुयाना, सूरीनाम. और कुछ लोग सुर में गुनगुनाते हैं, वो जो सिंगर्स होते हैं. और जो जनरल लोग होते हैं वो किस में गुनगुनाते हैं? फ्रेंच में. जब फ्रेंच वाइन मिल जाता है तो गुनगुनाते हैं. फ्रेंच गुयाना, सूरीनाम एंड देन गुयाना. कैन यू रिमेंबर? यस. अब वो गुनगुना कहाँ रहा है? वैन के झूले पे. किसके झूले पे? वेनेजुएला. विच कंट्री आई सेड दैट? विच कंट्री? वेनेजुएला. मतलब एक वैन है. आजकल वैसे भी वैन में बैठ जाओगे तो वो डब्बा हिलते रहता है, वैसे ही झूलते रहते हो. Yes or not? So Venezuela, और वैन पे बैठे हुए झूला झूल रहे हो, अचानक गिर गए आप कहीं पर. कहां पे गिरे? कोल माइन. किस में गिर गए? वेनेजुएला, कोलंबिया. यस, कोलंबिया. एंड यू नो दैट कोल का फॉर्मेशन डिपेंड्स अपॉन, आई सेड दैट वेजिटेशन. और ज्यादा वेजिटेशन कहां पे होता है? अलोंग द इक्वेटर. तो इसका मतलब कोल कहां पे मिलेगा ज्यादातर? सो विच कंट्री आई सेड दैट कोल कहां पे मिलेगा ज्यादातर? लेकिन आज के डेट का नहीं है ये, आज का डेट का इक्वेटर है. इसको आज के डेट में जो इक्वेटर है, जो प्लेस है, यहां पे बहुत सारी वेजिटेशन है, बट इट विल टेक 200 मिलियन ईयर्स फॉर द फॉर्मेशन ऑफ कोल. 200 to 300. अंडरस्टूड इट? तो बाद में हम लोग देखेंगे, जब बनेगा तो देखा जाएगा, लेकिन अभी तो नहीं बनेगा. हम लोग पता नहीं, 100 ईयर्स तो जीते नहीं है. 1 मिलियन और 200-300 क्या देख सकते हैं? सो वी हैव बीन एबल टू सी लाइक दिस व्हाट, इक्वाडोर. विच आर द कंट्रीज वी हैव सीन? यस टेल मी. फ्रेंच गुयाना, सुर में गुनगुनाना, सूरीनाम गुयाना, वैन का झूला. वैन के झूले में झूलते झूलते कहाँ पहुँच गए?
Colombia. And then I said that this is what? Ecuador. It is clear? Yes. Peru. Which country I said that? Peru. And this is, I said that, Bolivia. Peru and Bolivia. Peru, Bolivia. You know that in the present time, if I am talking about 1750, the industrial revolution is starting. At that time in the world, there is an 8,000 million hectare of the land is forest. How much? 8,000 million hectare of the land has forest. In the present, 2,000 million hectare of the land. Means 75% we. इसीलिए तो रेड बना आर ई डी डी एंड आर ई डी डी प्लस. सो आई सेड दैट पेड़ बोलता है डोंट कट मी. तो पेरू बोलिविया पेड़ बोल रहा है. पेड़ बोलता है कि नहीं बोलता है? एंड इफ यू कट देन यू विल गेट अफेक्ट व्हाट? क्लाइमेट चेंज एंड ग्लोबल वार्मिंग. सो पेरू बोलिविया पेड़ क्या करता है? टेल मी. बोलता है. यस आर नॉट? यस आर नॉट? पेरू Bolivia. Next country that we have been able to see, Prague. Suna hoga aisa naam? The name of your friends, maybe someone else. Prague and Uruguay. Aur Prague naam ka ladka jo hai kafi kya hai? Ugra hai. Kya hai? Ugra samajhte hain? Pakistani ugra hai. Prague naam ka ladka bhi kya hai? Prague, Uruguay. Just locate all the countries. I said that which are French Guiana. सुरीनाम, गुयाना, वेनेजुएला. वेनेजुएला में कहाँ गिरे? कोलंबिया. कोल और कोल कहाँ? इक्वाडोर. पेरू बोलीविया और उसके बाद मैंने प्रागुए उरुग्वे. कैन यू सी? एंड देयर आफ्टर आई सेड ये तो आप कभी नहीं. सॉन्ग है. सो मेनी थिंग्स आर देयर. यस आर नॉट? ब्राजील. यस आर नॉट? नाम बोलते ही लगता है कि दैट सॉन्ग इज कमिंग इनसाइड. यस. इंटरनल फीलिंग ऑफ ब्राजील सॉन्ग. ब्राजीलिया. इट्स ब्राजील. देखा आपने? यस. एंड दिस इज योर चीले. विच आई सेड दैट? चीले. एंड देयर आफ्टर दिस इज योर व्हाट? अर्जेंटीना. सो विच आर द कंट्रीज इन साउथ अमेरिका? टेल मी. फ्रेंच गुयाना, सुरीनाम, गुयाना, वेनेजुएला, कोलंबिया, इक्वाडोर, पेरू, बोलीविया, प्रागवे, उरुग्वे, चीले, अर्जेंटीना एंड देन ब्राजील. इज इट क्लियर? ऑल द कंट्रीज एबल टू लोकेट? दिख रहा सब? नाउ द फर्स्ट वन अगेन कमिंग बैक टू व्हाट आई सेड दैट टू विच कंट्री? फ्रेंच गुयाना. एंड फ्रेंच गुयाना कैपिटल इज कैने. व्हाट इज द कैपिटल ऑफ फ्रेंच गुयाना? What is the capital of French Guiana? Cayenne. Yes. French one एक एक प्रकार का होता है या कई नए प्रकार का होता है? बहुत different different टेस्ट का होता है. कुछ बहुत पुराना हो तो अलग ही टेस्ट लेता है. Yes or not? French wine कई नई टाइप के होते हैं. Yes or not? एक बाहर मार्केट में देखने वाले मिल जाएगा, लेके घूमेंगे लगता है अच्छा ये मिलेगा 200-300 का. That is also available. So I said, कुछ तो वो होता भी नहीं, कुछ और होता है वो. मतलब पीने लायक, मतलब जो पीते हैं उनके लिए नहीं होता है. जो generally I said that juice type का होता है वो भी ऐसे ही दिखता है. So French कई नई तरीके के होते हैं. Yes or not? French भी आना कई नहीं. Can you remember the capital? The next one I said that Suriname. And then Suriname capital is Paramaribo. What is the capital? Para Bengali. आपने बोला सूरी. एक अमित सूरी, अनिल सूरी, कई प्रकार के सूरी टाइटल भी है हमारे यहाँ. And सूरी का नाम सुनते ही पारा चढ़ गया. यस है ना? कभी कभी होता है ना. और उसके बाद बंगाली लैंग्वेज में बोलेंगे मारीबो. क्या करेंगे? मारेंगे.
सूरीनाम पारामारिबो. व्हाट इज द कैपिटल ऑफ फ्रेंच गुयाना? कैने. एंड सूरीनाम कैपिटल इज पारामारिबो. अंडरस्टूड? गुयाना जॉर्ज टाउन. गुयाना कैपिटल इज यस. अब जॉर्ज बुश को कुछ काम तो है नहीं. यस, जॉर्ज बुश को कुछ काम है तो वो क्या कर रहा है? आप गुनगुना ले रहा है घर में बैठ के. यस, अब उसकी वाइफ लोग आएंगे, दो दो साल दो दो बार प्रेसिडेंट बन गया, अब क्या बन सकता है? दे कांट बी बिकम मोर देन टू टाइम्स. बिल क्लिंटन भी वही हो गया. सो आई सेड दैट गुयाना, तो गुनगुना कौन रहा है? जॉर्ज बुश आज के डेट में. सो विच आर द कंट्री वी हैव सीन? यस टेल मी. फ्रेंच गुयाना, कई नेम, सूरीनाम, सूरी का नाम सुनते ही पारामारिबो, एंड देन अनदर वन आई सेड यस टेल मी, गुयाना, एंड इट्स कैपिटल इज जॉर्ज टाउन. अनदर वन आई सेड दैट वेनेजुएला. जे भी होता है जेड भी होता है, दोनों होते हैं. यहां पे आप जेड ही लिख लो. वेनेजुएला. सपोज करो मैंने आई सेड दैट ऐसा ही वैन होता है और वैन के साथ में रस्सी से बांध दिया मैंने, ये वैन का झूला. एंड वेनेजुएला कैपिटल इज कैराकस. और इस पर ही मैंने एक कार को कस के बांध दिया. अरे वैन का झूला है, उसी पे मैंने क्या कर दिया? कैराकस. सो व्हाट इज द कैपिटल ऑफ वेनेजुएला? कैराकस. इज इट क्लियर? कैराकस, गॉट इट. नेक्स्ट वन देखेंगे वेनेजुएला में. ध्यान से, नंबर वन इन पेट्रोलियम रिजर्व. वेनेजुएला इज नंबर वन इन द वर्ल्ड. हु इज नंबर वन इन द पेट्रोलियम रिजर्व? फॉलोड बाय सऊदी अरेबिया. वेनेजुएला के हु इज द नंबर वन? वेनेजुएला. और मिडिल ईस्ट में चले जाएंगे तो विच कंट्री? सऊदी अरेबिया. सेकंड नंबर सऊदी अरेबिया. सेकंड थर्ड नंबर ईरान. एंड फोर्थ इज इराक. व्हाट इज द ऑर्डर ऑफ पेट्रोलियम रिजर्व? वेनेजुएला, सऊदी अरेबिया, मिडिल ईस्ट में विच कंट्री? इन द मिडिल ईस्ट एशिया और साउथ वेस्ट एशिया. This is Saudi Arabia second, Iran third, and Iraq fourth. And this is what I said that one. So Venezuela is number one in the petroleum reserve. Is it clear? और जब मैं एशिया बताता रहूँगा उस समय आपको पेट्रोलियम क्यों बन रहा है वहाँ पे you can be able to understand it. Is clear? So who is number one in the world for petroleum? Venezuela. Very good. And यहां पर एक रिवर है ओरिनोको. व्हाट इज द रिवर? विच रिवर? ओरिनोको. एंड इसकी ट्रिब्यूटरी है च्यूरिन. व्हाट इज द ट्रिब्यूटरी? Which is the tributary of Orinoco? आपने वर्ड सुना है Orinoco? सुना है बिस्किट वगैरह? Orino. Orino क्या कर लिया? चुरा लिया. अरे Orinoco चुरिंग. और किसने चुराया वो देखो. गंजे ने चुराया. किसने चुराया? गौजा. किसने चुराया? गौजा. कभी कभी आपको लगता होगा व्हेन यू आर सिंपल फीलिंग है, सभी की फीलिंग आती होगी. कभी कभी मैं भी आप लोग एज में से क्रॉस कर चुका हूं,
कभी कभी आप देखते हो कि सम कोई लड़का जा रहा है वो गंजा है और उसके साथ बहुत ब्यूटीफुल गर्ल एंड देन यू विल थिंक ओह गंजे के साथ एक एंजल घूम रही है. कौन घूम रही है? सो एंजल वाटरफॉल ऑन व्हाट? गौजा. द वर्ल्ड हाईएस्ट वाटरफॉल इज विच वन? यस, जे जी ए यू जे गौजा एंड दिस इज एंजल. विच वाटरफॉल? एंजल वाटरफॉल. और इनोको को ट्रिब्यूटरी चिवरीन, चिवरीन की ट्रिब्यूटरी व्हाट? गौजा. कैन यू रिमेंबर? अब ये तीनों में से मान लो, जो मान लिए कि गौजा नहीं दिया गया, व्हाट इज गिवन? चिवरीन. देन करेक्ट चिवरीन. इफ द चिवरीन इज नॉट गिवन एंड दोनों नहीं दिए, व्हाट इज देयर? और इनोको. तो करेक्ट, और इनोको. इसलिए तीनों नाम बताया मैंने. इज इट क्लियर? इज इट ओके? सो लेकिन एक्चुअल इज विच रिवर? गौजा. वेरी स्मॉल रिवर विच इज फॉलिंग फ्रॉम द टॉप ऑफ द माउंटेन एंड देन इट इज व्हाट आई सेड दैट ओरिनोको चिवरीन एंड देन गौजा. विच वाटरफॉल? एंजल वाटरफॉल. नेक्स्ट वन वी आर गोइंग टू सी. आई सेड दैट वेनेजुएला इज क्लियर एंड वेनेजुएला का वेन के जुला पे क्या बंधा हुआ है? कार कसा हुआ है? काराकस. नेक्स्ट वन वी आर गोइंग टू सी कोलंबिया. विच कंट्री? Which country? Colombia. Which country? And its capital is Bogota. Colombia. Its capital is Bogota. Yes. आपको याद है ना कोल? कोल का कलर कैसा होता है? एंड गोट का कलर कैसा होता है? अच्छा, व्हाइट भी होता है. जनरली गोट्स कलर आर ब्लैक. यस आर नॉट? तो और बहुत बड़ा गोट हो जाता है ना, गोट्टा, जिसको वो लोग लड़ाते हैं, देखा होगा आप लोग सम काइंड ऑफ अ. तो कोल वाली लड़की से ब्याह किया किसने? गोट्टा जैसा आदमी ने. सो कोलंबिया, हमने क्या बोला? कोल, और दिमाग में ये रखे हैं फिलहाल, कोल एंड गोट्टा. कोलंबिया कैपिटल इज? यू नो दैट जनरली वी यूज टू लॉन्च आवर सैटेलाइट्स, यस सर, कहां से? नियर बाय इक्वेटर, सो दैट हमारे यहां पे ग्रेविटी क्या होती है? लेस. एंड एट द पोल्स, जैसे जैसे आप इक्वेटर से पोल की ओर बढ़ते जाएंगे, दैट आई सेड दैट ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कीप्स ऑन इंक्रीजिंग. इज इट क्लियर? सो नियर द इक्वेटर सैटेलाइट को हम लोग क्या करते हैं? क्विट करते हैं. यस, इक्वाडोर कैपिटल इज विच वन? इक्वाडोर कैपिटल इज? So nearby equator, we used to launch satellite. We used to quit what? Satellite. Quito. Ecuador capital is Quito. Can you remember? So Ecuador, able to locate? And ध्यान से, Ecuador के parallel थोड़ा Pacific Ocean में थोड़ा दूर चले जाएंगे तो यहाँ पे एक island है, Galapagos. Which island? And it is very famous for what is a preservation and conservation of turtles. So, लिख लेंगे. Galapagos, part of Ecuador island, Galapagos island. Which island? Galapagos, G-A-L-A-P-A-G-O-S. Galapagos, G-A-L-A-P-O-S. And क्या हो रहा है Galapagos island में? Preservation of and conservation of turtles. Peru. Next it is, I said that, which country?
Peru, able to locate? अच्छा, if you'll go into Tibet, इतनी तो आपको थोड़ी सी क्लाइमेट की जानकारी होगी, वहाँ पे पेड़ मिलेगा? नहीं, it's like in a desert kind of. मिलेंगे भी, थोड़ा बहुत कहीं मिल गया. मैं मुझे क्या याद कराना? पेरू. और उस पेड़ पर ऊपर में बैठकर एक लामा बैठा रहेगा. कौन बैठा रहेगा? लामा. कौन बैठा रहेगा? लामा. तो व्हाट इज द कैपिटल ऑफ पेरू? लामा. बट लीमा है. व्हाट इज द कैपिटल ऑफ पेरू? लीमा. पेड़ के ऊपर में मेडिटेशन कौन कर रहा है? यस. सो व्हाट इज द कैपिटल ऑफ पेरू? कैपिटल ऑफ पेरू इज लीमा. कैन यू रिमेम्बर? यस. एंड इक्वाडोर, क्विटो एंड कोल वाले से बिया. कोल का कलर कैसा है? गॉड से मिलता हुआ. बोलीविया, विच वन आई सेड दैट? डू यू नो दैट इन फ्यू इयर्स बैक इफ विल गो देर इज इन अ मायावती, यू नो इन विच स्टेट? And few years back, if you go in Bihar, which used to be the CM for most of the time? Lalu. You know that 4500 years ago, हम लोगों ने excavation किया north western part of India, yes or not? And we got there is a civilization is there, Indus Valley civilization. In the future, when this civilization will finish, na? And when the UP and Bihar will be एक्सकेवेशन होगा तो यहाँ पे वन स्टैचू ऑफ मायावती दिखेगा. यस एंड यू कैन बी एबल टू सी सेवरल ऑल द स्टोन रॉक एडिक्ट शिलान्यास होता है ना देर द नेम एंड द नेम विल बी डेसिफर्ड एंड विल बी नोन एज व्हाट मायावती. एंड बिहार में होगा तो देर विल बी लालू प्रसाद यादव. समझ में आ रहा है? दे आर डूइंग द जॉब ऑफ व्हाट इन द फ्यूचर एस्पेक्ट्स. एंड उसमें बढ़ा जाएगा कि दिस काइंड ऑफ पीपल आर वेरी मच आई सेड दैट इन्फ्लुएंशियल इन द इंडिया. सो साउथ इंडिया में वैसा चक्कर नहीं है, हार्ड रॉक्स है वहां पर, तो दिक्कत होगा वहां पे एक्सकेवेशन करना और वहां पे सिविलाइजेशन फिनिश होगा तो पता भी नहीं चलेगा. सो नॉर्थ इंडिया में ज्यादा इन्फ्लुएंशियल रहेंगे. सो व्हाट आई टॉक अबाउट, तो हमारे यहाँ सबसे ज्यादा लालू जी जो है उनका बहुत ज्यादा लोग फैन हुए एक समय था. हेयर स्टाइल एंड लालू पे गाना भी कर दिया, समोसा. सो सेवरल थिंग्स आर देयर. यू नो दैट ही बिकम एंटिक पीस. और वो हमेशा पैजामा पहन के रहता था. क्या पहनता था? और जब वो मरेगा ना तो उसके पैजामा भी क्या जाएगा? एंटिक पीस. उसको भी बेचा जाएगा, हाँ, ऑक्शन में जाएगा वो. तो हमने क्या है, बोली लगा रहे हैं. किसका बोली लगा रहे हैं? लालू के. Bolivia capital is La Paz. What is the capital of Bolivia? So boli kiska lag raha hai, tell me? Lalu pajama. Yes or not? Sukra hai, kuch to uska bikega. Sukri. Sukri is also country, capital. Which are the two capital of Bolivia? La Paz and Sukre. Can you remember La Paz and? जैसे आप देखेंगे जम्मू एंड कश्मीर में ड्यूरिंग द समर श्रीनगर बिकम द कैपिटल एंड देन जम्मू, दैट इज आई सेड दैट ड्यूरिंग विंटर. सिमिलरली देयर इज आई सेड दैट इट ट्रांसफर्स द कैपिटल. इट इज क्लियर? सो द बोलिविया हैज टू कैपिटल, इट इज लापाज एंड सुक्रे. सो वी हैव बीन एबल टू सी बोलिविया. और बोलिविया और पेरू में आप देखेंगे ऑन द एंडस माउंटेन, on the Andes mountain there is an what, one lake is there at the border of Peru and Bolivia, and that is I said that Titicaca. It is the world highest navigable, not highest navigable, I am talking, wahan pe navigation ho raha hai, it is clear? So world highest navigable lake, which is the world highest navigable lake? Yes, tell me which one. Titicaca Lake, and it is at the boundary of what? Peru and Bolivia. It is at the boundary of
It is clear. Peru and Bolivia, all these are Andes mountain. Peru and Bolivia. Can you remember? The next point I said. TTITICACA. Titicaca. Bolivia, Paraguay. And Paraguay is, I said that, Asuncion. Paraguay is, I said that, Asuncion. Paraguay. You know that. Achha, ek jagah dhyan se dekhiyega. The two accident has been taken place at an hour in a given reason. Ek idhar bhi accident ho gaya, idhar. Idhar ladke ka accident hua hai, boy ka. And yahan pe girls ka. गर्ल का कहां पे क्राउड ज्यादा होगा? कौन हेल्प करेगा? किसका हेल्प किया जाएगा? बॉय एक्सीडेंट हुआ है और गर्ल का? सभी लोग रेडी लगेंगे, मैं लेके जा रहा हूं. यस, सो एक प्राग नाम का लड़का है, क्या कर रहा है? आंसू बहा रहा है. आई सेड दैट प्रागवे कैपिटल इज, बस आंसू बहा रहा है. अब वो जानते होंगे किस लिए. कुछ दिन के बाद क्या होता है ना, ब्लैक लिस्ट होता है. क्या होता है? और जैसे ब्लैक लिस्ट होता है ना, तो उसका हार्ट भी ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाता है. सो आंसू बहाने के अलावा कुछ नहीं काम कर सकता ये. सो प्राग लड़का क्या कर रहा है? यस, लेकिन एक्चुअल में मैं कुछ और ही बोलने वाला था. एक्चुअल में यदि लड़की रोती रहे ना, आंसू आते रहे, तो प्राग नाम लड़का, अच्छा डोंट क्राई. चलिए, आसन सियोन. बाद में वही लड़की उसको रुलाती है. तो मैं एंजॉय करते रहता हूँ. सो प्लीज आप लोग इसको याद करने तक ही लीजिएगा. डोंट टेक इट पर्सनली. पर्सनली ले लीजिएगा तो सिविल सर्विसेज क्लियर हो जाएगा. प्रागवे कैपिटल इज आसनसियोन. कैन यू रिमेंबर द नेक्स्ट वन? आई सेड दैट उरुग्वे. Uruguay capital is Montevideo. Video. Uruguay capital is Montevideo. आपने कभी ये देखा है कि आज के डेट में the 4 year, 3 year, 5 year childs are so active. You can't imagine कि बचपन में हम 10 साल में भी ये करते थे, जो ये 3, 4 year, 5 years में कर रहे हैं. यस, बिकॉज दे हैव गॉट द लॉट्स ऑफ एक्सपोजर. यस है ना, चाइल्डहुड में लो बेटा मोबाइल. आजकल यदि मदर्स आर नॉट एबल टू केयर, देन दैट इज द बैड थिंग. वन, इट इज रेज वेव्स विच इज अफेक्टिंग द चाइल्ड एंड ही इज बिकमिंग हैबिचुअल ऑफ इट. सो द केयर दैट द मदर कैन एंड पेरेंट्स कैन गिव, जिसकी रिक्वायर्ड थ्रू आउट द लाइफ रहेगा. अभी आप उसको छोड़ दे रहे हैं, भविष्य में वो भी आपको ऐसे छोड़ देगा. टीवी देखो. सो तो दैट इज द, जैसी करनी वैसी भरनी, दैट्स द ट्रूथ आई एम टेलिंग यू. नहीं करना कभी लाइफ में. यू शुड गिव द टाइम, डू नॉट गिव दिस थिंग्स. इट इज वेरी मच डेंजरस. आपको नहीं पता ऐसा, धीरे धीरे आप, मैं इतना नहीं जा सकता. तो एक लड़का उग्र हो गया, उस नाम, उसका नाम क्या था और क्या देखकर? मोंटे. क्या कर दिया? वीडियो देखा. शायद नहीं पता है, 7 year old चाइल्ड ने किल कर दिया. अभी आपने देखा था कि एक स्कूल में छुट्टी के लिए, एग्जाम की नहीं थी, छुट्टी के लिए उसने, बच्चों ने क्या कर दिया आपस में? तो कहां से देखा होगा, कहां से सीखा होगा? ये टीवी में ही बहुत सारी चीजें दिखाई जाती है. एंड दे लर्न कि यस, हम लोग ऐसे ब्लेड से मार देंगे, ऐसा कर देंगे तो किल हो जाएगा. सो उग्र हो गया मोंटी बाय वॉचिंग वीडियो. सो व्हाट आई सेड दैट पेरू परा उरुग्वे कैपिटल इज Montevideo. And this is your, I said that Brazil. And Brazil is Brasilia. All of you know that the Brazil capital, Brasilia. Is it clear?
अभी ब्राजील पे हूँ. I said that this is what? Brazil. And this is, I said that plateau of Mato Grosso. What is this? Yes. Or यहाँ पर some kind of, I said that Brazilian highland. Which one I said that? Brazilian highland. Is it clear? And you know that this is the region where the Amazon river is going, and there will be evergreen forest. Which river is this? Amazon river. Or yahan pe kya hai, near to the equator, evergreen forest. Which forest? Evergreen forest. And इस evergreen forest में we can be able to say this evergreen forest को बोलते हैं selvas. What is this evergreen forest in South America? Brazil. Selvas. Can you remember? Evergreen forest in Brazil is known as, yes tell me. Selvas. Can you remember? Along which river? Amazon. Killer. तो इसका मतलब है कि population is not existing in this region. Population is maximum in which region? This. Is it clear? मेरे साथ बोलेंगे Rio de Janeiro, São Paulo, Santox. What are the name I said there? São Paulo, Santox. Clear? And Minas Gerais. What are the name I said that? Rio de Janeiro, São Paulo, Santox, and Minas Gerais. Listen me. I said, क्या बोला मैंने? Janeiro, São Paulo, Santox, Minas Gerais. Minas. ABCD आता है आप लोगों को? A B C इतना आता है ना? A B and C दोनों के बीच में एक जगह जोड़ दिया, छोड़ दिया और वहां पे फिल कर दिया R. आयरन ओर नंबर वन इज A4 ऑस्ट्रेलिया. A4 B4 बता दें आप लोग. B4. So in the world, who is the number two? Brazil, Australia, Brazil. बंद करने के लिए नहीं कहा मैंने. ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील. यस और नो? और ब्राजील में कौन सा जगह? मीना कुमारी वाला जगह, मिनास गेरास. Killer. And R4, yes, which is the famous country in the world? R4, Russia. Third, China. Third is, and then fifth one is India. So Minas Gerais is famous for what? Can you remember? Minas Gerais is famous for? Yes, जैसे इंडिया में बोला जाता है ना छोटा नागपुर प्लेटू रीजन, दिस इज फेमस फॉर व्हाट? कोल, आयरन ओर एंड ऑल मिनरल्स.
So similarly, Menas grass, can you remember in your mind? Tell me, is it okay? And Rio de Janeiro, आप जानते हैं Rio Olympic? और नहीं तो climatic conventions में देखा जाए तो Rio Earth Summit 1992, 2002 and 2012. Yes or not? 1992 Rio में हुआ था हमारा Earth Summit. 2002 it is happening in the South Africa, Johannesburg. And 2012 में again Rio. Understood? जिसको Rio plus 20 कहा जाता है 20 साल के बाद 10 साल के बाद Rio plus 10. It is clear Rio de Janeiro. And यही reason है जहां पर क्या है actually the population of Brazil lives. Is it clear? Yes or not? And आप लोगों को पता है in this reason Brazilian current, ocean current पढ़ा है physical geography में. This is your, I said that equator और यहां से warm Brazilian current आता है. क्या आता है? Yes sir. And because of the warm Brazilian current, in this region I said that coastal region कैसा होगा? Warm or cold? So the coastal region becomes what? Low pressure. And if it is low pressure, that this region say wind will come, and that is known as which wind? And when they will come from the Atlantic Ocean, this region, they will bring the moisture, and this region will receive rainfall. और इसको बोलते हैं चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट. जब भी जिस कोस्टल रीजन से, जैसे आप देखेंगे यहां पे ब्राजीलियन, यहां पर गल्फ स्ट्रीम, यहां पे क्रोशियो, यहां पे वेस्ट ऑस्ट्रेलिया, ईस्ट ऑस्ट्रेलियन वार्म करंट, और यहां पे थ्रू आउट द ईयर रेनफॉल इज टू टेक प्लेस बिकॉज दिस ओशन करंट इज थ्रू आउट द ईयर मूव्स. यस आर नॉट? एंड दैट इज नोन एज अ चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट. इज इट क्लियर? यहां पे जा रहे हैं चाइना के पास क्रोशियो वार्म ओशन करंट. सो यहां पे क्या होगा? थ्रू आउट द ईयर रेनफॉल होगा. सलाई ये हटा दूं मैं. यस, ऑर्डर याद हो गया आयरन ओर का. ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, रशिया, चाइना, चाइना एंड देन इंडिया. इज इट क्लियर? और ब्राजील में विच इज द फेमस फॉर आयरन ओर? मेनास ग्रास. एंड देन वी हैव सीन रियो डी जेनेरियो, साओ पोलो एंड ऑल. यस, नेक्स्ट पार्ट इफ आई एम टॉकिंग अबाउट यहां पे रेनफॉल हो रहा है एंड दिस इज द रेनफॉल ऑफ 200 टू 250 सेंटीमीटर. यहां पे कितना रेनफॉल हो रहा है? हाउ मच रेनफॉल? कॉफी प्लांटेशन, व्हाट इज हैपनिंग? एंड रेनफॉल क्या चाहिए आपको? 200 सेंटीमीटर. यस आर नॉट? और ये थोड़ा सा हाईलैंड एरिया है. विच काइंड ऑफ एरिया? और कभी भी कॉफी को हिल टाइप में ग्रो करते हैं क्योंकि कॉफी यदि हो रहा है तो यदि रेनफॉल ज्यादा है तो रेनफॉल एक्युमुलेट नहीं होना चाहिए, इट शुड मूव डाउन, नहीं तो इसके जड़ खराब हो जाएंगे तो ग्रो होने की जगह सब बेकार हो जाएगा. सो आई सेड इरोजन नहीं, देयर इज, आई सेड दैट देयर इज अ स्लोपी एरिया सो दैट द वाटर लॉगिंग कंडीशन नहीं हो. यदि ऐसे जगह पे हो जाएगा तो क्या होगा? टेल मी. क्लियर? तो कभी भी ऐसे रीजन पे नहीं ग्रो करेंगे. कहां पे करेंगे? यस, टेल मी. स्लोपी एरिया सो दैट द वाटर लॉगिंग कंडीशन. तो इसीलिए यहां पे क्या है? हिली. यस आर नॉट? एंड टेम्परेचर भी कैसा है? ट्रॉपिकल कंट्री. यस, सो दिस रीजन में क्या हो रहा है? कॉफी प्लांटेशन, कॉफी स्टेट. अरे वर्ल्ड में कौन है फेमस कॉफी के लिए? विच कंट्री? ब्राजील. यस आर नॉट? And this famous region where the coffee estate is there, this coffee estate is there, it is known as fazenda. So coffee estate yes, tell me, coffee estate is known as
Can you remember? अभी याद हो गया? Brazil. What I said that? What is the capital of Brazil? Brasilia. Thereafter, we have been able to see there is a plateau of Mato Grosso, and there is a Brazilian highland, and along the Amazon River there is a selvas. Understood? Selvas is evergreen forest. And this region में हमने क्या देखा है? Tell me. What we have seen? Minas grass, Rio de Janeiro, Sao Paulo, Santos. Maximum urbanization. Where is the maximum urbanization in the Brazil? This is the reason. Yes or not? और आपको ये पता है, BRICS nation का part है और ये छोटी country नहीं है. So do not underestimate this Brazil. Understood? और area wise इसको बड़ा भी मत बना देना. Area wise big है, but the amount of resources, mineral resources में iron ore is ज़्यादा है. Understood? India comes at the what? Fifth position. लेकिन India उससे बहुत आगे है, क्योंकि यहाँ पर ह्यूमन रिसोर्स बहुत ज़्यादा है. हम इसी में तो आगे बढ़ते हैं. So, is it clear? और यहाँ पे ब्राज़ील में कौन सा क्लाइमेटिक जोन का इफेक्ट होता है? Which? China type. And it is causing onshore wind throughout the year, and which is causing the good amount of rainfall. Got it? हाँ, यहाँ पे लोकली नॉटल बोला जाता है, वर्ल्ड के लिए चाइना टाइप, NATL, नॉटल. चाइना टाइप वहाँ पे छोटी सी जगह है नॉटल, इसलिए नॉटल टाइप, बट चाइना टाइप आप हमेशा याद रखेंगे आप. इज इट क्लियर टू यू? नेक्स्ट पॉइंट आई सेड दैट चीले, विच वन? विच कंट्री इज दिस? चीले. And its capital is Santiago. What is the capital? Santiago. जापानी आपने वो क्या लेके चलते हैं, सामुराई देखा होगा आपने. Their behavior is like in a saint. और लड़ना हो तो like a hero, they will fight. Yes or not? और they are the powerful kings and kingdoms they have. 1852 में USA captured Japan, and they are the groups of samurais are there. And when they have been captured, then they started thinking, why do, what is the reason they are so powerful than us? क्योंकि already they are considering themselves more powerful. उन्होंने suddenly they send, I said that group of, I said that people to United States of America, and they come to know about what are the things happening. There is an English as an education, there is a capitalist mode of economy. They, I said that democracy is also there. So many things they, and they started doing. And by reaching 1890s, he 95, he become the world famous country. Or India, कभी भी मैंने पोर्तुगीज, डच, इंग्लिश, फ्रेंच आए, हमें कभी पता नहीं पूछा, पता ही नहीं करना क्यों आए तुम. Because we are the great. We already understand we are great. So I this is the main cause that we have been, I said that, so for long time we are under them. I said Chile. तो वहाँ सामुराइयों को देखोगे, वो संत हैं, लेकिन उनके एक यहाँ पर क्या रहेगा? चील ऐसा चल बैठे रहेंगे हॉर्स पे, यानी यहाँ पे एक चील बैठा रहेगा. तो चील एंड सेंट के बीच में बड़ा अच्छा रिलेशन दिखता है. किसके बीच में? सामुराइयों के बीच में. चील एंड सेंट. सो चीले कैपिटल इज इट क्लियर? नेक्स्ट वन इट इज, आई सेड दैट अर्जेंटीना. विच कंट्री इज दिस? अर्जेंटीना. एंड अर्जेंटीना इज ब्यूनस एयर्स. Yes, Buenos Aires. What is the capital? Buenos Aires. You know that suppose on the 2nd June, कुछ है.
यस एंड हमारे यहाँ कई लोग ऐसे महारथी होते हैं ना कि लास्ट के आई सेड दैट 27th में 28th में 29th में 30th में 31st में एंड 1st जून खूब पढ़ाई करेंगे, जबकि पढ़ाई नहीं करके रिवीजन और लाइट मूड में होना चाहिए। जितना करना था कर लिए, 5 डेज में यू कांट डू एनीथिंग, अंडरस्टूड? चिल मारना चाहिए, थोड़ा रिवीजन करते रहना चाहिए, लेकिन उसी समय सबसे ज़्यादा स्टडी, रिजल्ट वैसे ही आता है। आई सेड दैट 1 जून को रात के 2 बजे तक पढ़ाई किया। पढ़ाई करते रहते बच्चे, प्रेशर है, आदत वही बना रखा है, इंजीनियर चाहे कोई भी बने हुए हो एक दिन पहले ही पढ़ते थे सारे। यस, जितने भी थे इंजीनियर होगा अपनी लाइफ को याद करेंगे, बैक साइड जाएंगे तो उनको पता चलेगा वो कब। हाँ, तो आदत वही है ना, पिछले एक दिन पहले पढ़ना और सुबह 9 बजे तक सेंटर पे पहुंचना था, उठ रहे हैं 8:30 बजे, कुछ भी तैयार नहीं है। सोचो उस बंदे की हालत क्या होगी, ले मेरा एग्ज़ाम गया। और दिल्ली में यू नो दैट ट्रैफिक, एंड दिल्ली में पता नहीं कहाँ सेंटर है, वो जब वो आएगा बाहर तैयार व्यार होके ऑलरेडी 8:45 उसकी हालत क्या हो रही है। अरे यार, ये यहाँ पे जितने भी लोग बैठे हैं सब लोग लाइफ में कहीं ना कहीं ऐसा लेट हुआ होगा, दे नीड टू रीच बट यू आर लेट। तो लगता नहीं जैसे यू कॉल पर ऑटो वाला कहाँ जाना है, यहाँ जाना है, कितना मतलब चलो जो भी लेना। सो यू सेट इन द व्हाट आई सेड दैट ऑटो, लेकिन दिख रहा आगे में एक रेड लाइट है, क्यों रेड लाइट आ गया, यू स्टार्टेड थिंकिंग अ लॉट। लेकिन बीच में एक और चीज़ चलते रहता, काश यहाँ पे एक एयरप्लेन होता, मैं यहीं बैठता और वहीं पर लैंड कर जाता एग्जामिनेशन सेंटर पर। कई बार लाइफ में हर एक लोगों के साथ ऐसा दिस इंसिडेंट हैज बीन टेकन प्लेस। यस है ना, यू वॉन्ट अर्जेंटली रीच करने के लिए अर्जेंटीना, वॉन्ट यू वॉन्ट अर्जेंटली एयर बस, क्या चाहिए अर्जेंटली, क्या चाहिए आपको? सो अर्जेंटीना कैपिटल इज, यस, बस कौन सा चाहिए, एयर वाला? सो अर्जेंटीना कैपिटल इज ब्यूनस एयर्स। सो आई सेड दैट दिस इज योर, आई सेड दैट अर्जेंटीना, और यहां पर आई सेड दैट वन टेम्परेट ग्रास लैंड, विच वन आई सेड दैट, इट इज नोन एज, यस, व्हाट इज द नेम ऑफ दिस, एंड टेम्परेट ग्रास लैंड इज ऑलवेज फेमस फॉर वीट बास्केट्स ऑफ द वर्ल्ड। इसमें क्या ग्रो किया जाता है स्टेट में? पहला तो ये टेम्परेट थोड़ा ठंडा रीजन है, और ये why it is grassland tell me, it should have tree but tree nahi hai, iska matlab this region has less rainfall, this region has less rainfall. And if this region has less rainfall means how much, 60 to 70 cm, or temperature kaisa hai, moderate, and this is the good condition for what, wheat ke liye kya chahiye, how much rainfall, 60 70, and temperature kaisa chahiye hamari India ke liye winter, yes or not, and they are providing temperate reason. और दूसरी चीज है इसी temperate grassland को in North America, in United States of America, it is known as prairie. It is known as what? Prairie. और हम लोग कौन सी agriculture classification पढ़ते हैं world का level पर? United States का, United States Department of Agriculture, USDA classification. और उसमें टेम्परेट ग्रासलैंड का जो सॉयल को कहा जाता है प्रेरी सॉयल, व्हाट इज नोन एज, और आपको बता दूं दिस इज द सेकंड बेस्ट सॉयल ऑफ द वर्ल्ड, फर्स्ट इज चेर्नोजेम, सेकंड इज, तो प्रेरी इज द बेस्ट सॉयल, इसमें ग्रासेस होंगी, लॉट्स ऑफ ह्यूमस, यस आर नॉट। तो ग्रासेस क्यों हो रहा है, क्योंकि ट्री लैक रेनफॉल नहीं है, यस आर नॉट, और दिस इज अ कोल्ड, सो टेम्परेट grassland, and this is what I said that in Argentina its name is pampas. Is it clear? क्यों grass में है? Because the rainfall is not sufficient enough. It is clear? अच्छा, tree जल्दी decompose होगा या grass? और grass क्या देगा? Just tell me. Large amount of humus.
तो जल्दी डिकम्पोज होगा, दे विल गिव मोर ह्यूमस एंड ह्यूमस हैज मोर ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट, सो दिस रीजन विल बी मोर ऑफ, दिस इज व्हाट आई सेड द टेम्परेट ग्रासलैंड. और यहां पर देयर इज अ डेजर्ट, व्हाट आई सेड दैट, and that is I said that Patagonia, which one I said that, and it is what I said that Patagonia, cold desert, which desert, Patagonia cold, is it clear? Now हम लोग इसके वेजिटेशनल स्ट्रक्चर को अब समझेंगे. पहले आपको सारा कंट्रीज के साथ दोबारा मैं बोल देता हूँ. फ्रेंच गुयाना, सूरीनाम, गुयाना, वेनेजुएला, वेन के जुलाई में गिरते गिरते कोल में गिर गए, कोलंबिया, और कोल कहाँ मिलेगा, इक्वाडोर, इक्वेटर पर इक्वाडोर, फिर पेरू, पेड़ बोलता है बोलीविया, एंड बोलीविया के साथ हमने बोला जस्ट टेल मी प्राग उग्र है, प्रागुए उरुग्वे, चीले, Argentina and Brazil. Is it clear? Is it okay? French Guiana, French wine, कई नई तरीके का होता है, कई नई. सूरी का नाम सुनते ही पारा चढ़ गया, पारा मारीबो. And गुनगुना कौन रहा है, जॉर्ज बुश, गुयाना, जॉर्जटाउन. And वेन के जुला पे कार भी कस दिया, कैरा कस. And Venezuela, number one, who is petroleum? Venezuela. Understood? Number two, Saudi Arabia. Number three, Iran. Fourth, Iraq. Thereafter we have seen, I said that वहाँ पे कौन सा रिवर था, ओरिनोको. ओरिनोको has Churin, Churin has Gauja, Gauja has what? Angel waterfall. गंजे को कौन मिल गया, Angel. Thereafter we have seen which one? Colombia. तो कोल जैसा कौन है, Goat, Bogota. Colombia, Bogota. Thereafter we have been able to see, like I said that Ecuador, Equator से quit करते हैं हम लोग, Quito. And वहीं पे nearby I said Galapagos. Which island? And is famous for what? Turtles. Then we have been able to see which one? Peru. And then Peru का हमने बोला पेड़ पे कौन बैठा हुआ है, लामा. And बोली लगा किसका, लालू के पैजामा का, सुक्र है. लापाज एंड सुक्रे, बोलीविया कैपिटल इज लापाज एंड सुक्रे. And पेरू एंड बोलीविया के बॉर्डर पर हाईएस्ट नेविगेबल लेक, इट इज व्हाट, टिटिकाका. इट इज क्लियर टू यू? Then we have been able to see, like I said, that Prague. प्राग क्या कर रहा है, आंसू पोष रहा है किसी का, आसंसियोन. एंड देयर आफ्टर वी हैव बीन एबल टू सी उरुग्वे, उग्र हो गया मोंटे वीडियो देखकर. एंड देयर आफ्टर वी हैव बीन एबल टू सी, लाइक आई सेड दैट व्हाट, ब्राजील, ब्राजीलिया, चील और सैंट, यस ना, चीले, सैंटियागो. एंड अर्जेंटली यू नीड बस एयर का, ब्यूनस एयर्स, कंप्लीटली ओके इन योर माइंड. देयर आफ्टर हम लोगों ने ब्राजील में देखा, यस टेल मी, Selvas, Amazon, Brazilian Highland, and thereafter we have seen Plateau of Mato Grosso, and then Rio de Minas Gerais, Rio de Janeiro, Sao Paulo, Santox, Sao Paulo, Santox, SS, Rio de Janeiro already जानते हैं, Minas Gerais मैंने बताया iron ore. Who is the number one iron ore in the world? Australia. Second, Brazil. Third, C आ गया, China, and then India. It is clear. And सेलवास कहाँ पे है, स्टेल में, ब्राजील. सो अभी थोड़ा सा, इफ आई से दैट, आपने देखा था कैसे हमारे यहाँ फोल्ड माउंटेन बना, एंड दिस माउंटेन एबल टू लोकेट, दिमाग में दिख रहा है. ऐसे ही बहुत पहले भी कुछ फोल्ड माउंटेन बने थे अराउंड 300 मिलियन ईयर्स अगो, और उस समय होल कॉन्टिनेंट वॉज वॉट पर कॉन्टिनेंट. और अभी हम लोग कुछ माउंटेन्स देखेंगे जो कि बहुत ओल्ड हैं. क्या है, तो इसका मतलब ओवर द पीरियड आई सेड दिस माउंटेन हैज बीन इरोडेड, लाइक द विच इज द ओल्डेस्ट माउंटेन इन इंडिया, इट इज आई सेड अरावली, यस ना, अराउंड 500-600 मिलियन ईयर्स ओल्ड, एंड देयर आफ्टर इट्स हाइट इज वेरी डिक्रीजिंग लेस. और अरावली टू टाइम्स फॉर्म्ड, वन इट इज 1800 मिलियन, एंड देन दिस इज, तो दिस इज आई सेड दैट, क्या बोल रहा है मैंने, वेस्टर्न कॉर्डिलेरा. क्या देख रहा है माउंटेन रेंज, विच माउंटेन रेंज, वेस्टर्न कॉर्डिलेरा, सेंट्रल कॉर्डिलेरा एंड ईस्टर्न कॉर्डिलेरा. विच आर द थ्री माउंटेन रेंज इन द कोलंबिया वी आर एबल टू सी, वेस्टर्न, सेंट्रल एंड ईस्टर्न कॉर्डिलेरा. वेस्टर्न,
central, eastern. Can you remember which are the three mountain ranges? This is not the Andes. Andes का बताया था मैंने, यहां तक उसके आगे ऊपर का छोड़ दिया था. Yes or not? Andes, क्या बोला मैंने? Tell me. Sorry, western cordillera, central and eastern. Cordillera, ध्यान से देखिएगा, cordillera का मतलब होता है DP plus DP. First, DP का मतलब है different period, and second DP means different process. जब किसी जगह में माउंटेन रेंजेस सेम पीरियड में नहीं बने हो, डिफरेंट पीरियड में, एंड देन प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन मतलब फोर्स डिफरेंट हो, दैट इज नोन एज व्हाट? कॉर्डिलेरा. यस, आज जब आप यूट्यूब में जाके वीडियो देखेंगे तो वहां पर कई सारे माउंटेन हैं नॉर्थ अमेरिका में, रॉकीज, सेरा नेवादा, कैस्केड रेंज, कोस्ट माउंटेन, सब लोग डिफरेंट डिफरेंट पीरियड में बने हैं. और प्रोसेस का क्या है? डिफरेंट है, तो वही प्रोसेस कन्वर्जेंस, लेकिन फोर्स क्या है? डिफरेंट. तो पूरी रॉकीज और अदर माउंटेन रेंजेस को बोला जाता है कॉर्डिलेरा. ध्यान से आज जा देखेंगे तो आपको सारा प्रोसेस डिफाइन किया हुआ रहेगा. तो हमने क्या बोला? कॉर्डिलेरा का मतलब क्या है? डीपी प्लस. कैन यू रिमेंबर? सो विच आर द कोलंबिया में कौन कौन सा देखा हमने? वेस्टर्न, सेंट्रल, ईस्टर्न. कैन यू रिमेंबर? Thereafter, I am watching. I said that killer, western, central, and eastern. Now, Venezuela, आप दिख रहे हैं आपको? Venezuela का west में, Venezuela के east में. Venezuela west and Venezuela east. This is, I said that Cote de Merida. Which mountain range? Which mountain range? Cote de Merida. Cote de Merida. It is clear. Time jada na khai mera. It is Cote de Merida. Cote de. Kuch log court mein marriage karte. Yes or not? No, it is different mountain range. It is very old. Yes? 300 million years old. सब कन्वर्जेंस से बने, लेकिन अभी आपको समझाया नहीं जा सकता. ये तो किसी ज्योग्राफी ऑप्शन के टीचर से भी जाके पूछोगे तो नहीं बताएंगे, लेकिन मैं बताता हूँ. लेकिन जरूरत नहीं है, बस क्या तुम लोग भी यार. ये आपने देखा, ये पोर्शन बताया था ना, ये दूर हो रहा है, दूर हो रहा है, और ये जब इधर जा रहा है तो इधर का ओशन सबडक्ट होके खत्म होते जा रहा है. और ये भी अभी देखा था आपने ना, यूरेशियन किधर जा रहा था? इधर. तो इधर जा रहा है, ये दोनों तरफ से ओशन को खाते जाएंगे और एक दिन आएगा कोलाइड करेंगे. और जब कोलाइड करेंगे तो माउंटेन बनेगा, बनेगा ना, और उस समय पूरा सारा कॉन्टिनेंट एक यहाँ हो जाएगा. फिर वो कर जाएंगे कन्वर्ट इनटू पेंजिया और सुपर कॉन्टिनेंट. तो नेक्स्ट 200 और 250 मिलियन ईयर्स में सारे यहाँ पे आ जाएंगे. क्लियर? समझ में आ रहा? चलो इतना ही फिलहाल समझा सकते हैं. और अर्थ ने कितने बार, कितने साल पहले बना था? 4600 और 3900 मिलियन ईयर्स अगो ओशियन एंड कॉन्टिनेंट बना है. और उसके बाद से 400-500 साल में, पिछले 200 मिलियन ईयर्स अगो कॉन्टिनेंट था. ध्यान दे इधर, क्या था? कॉन्टिनेंट टूट कर आज का वर्ल्ड बना हुआ है. अब अगले नेक्स्ट 200 मिलियन ईयर्स में दे विल अगेन बिकम पेंजिया, फिर अगेन दे विल ब्रेक. अंडरस्टूड इट? इट विल कीप ऑन हैपनिंग एट डिफरेंट रीजन. तो अगला 200 साल में जब, तो जो हमारे 200 साल पहले से जो जब जा रहा था ना, सुपर कॉन्टिनेंट बन रहा था, उस समय ये भाई साहब लोग बने थे, एप्लेशियन,
मोरक्को में चले जाएंगे तो एटलस माउंटेन. तो ये कॉन्टिनेंट जब कोलाइड कर रहा था और सारे इस कॉन्टिनेंट व्हाट सुपर कॉन्टिनेंट बन रहे थे तो उस समय बना था. बस इतना ही समझा सकता हूँ. आप लोग जीएस में भी थोड़ा सा समझ में आ गया होगा है क्या, बस इतनी चाहिए आपको. तो हमने क्या बोला, कोड डी, इसकी हाइट बहुत कम रहेगी ध्यान में क्योंकि बहुत ओल्ड है तो इरोजन ज्यादा हो गया होगा. कोड डी मरीडा. तो कुछ लोग कोट में मैरिज करते हैं, सेरा पकराइमा, और ज्यादातर इंडिया में सारे लोग परिक्रमा करके करते हैं 7 बार. कोट डी मरीडा, विच आर द माउंटेन रेंज आई सेड दैट, कोट डी मरीडा, सेरा पकराइमा, सेरा पकराइमा, विच वन आई सेड दैट, कोट डी मरीडा, सेरा पकराइमा. कैन यू रिमेंबर? अरे याद हो गया. कोट डी मरीडा, सेरा पकराइमा, इज इट क्लियर? कुछ लोग कोर्ट में शादी करते हैं, सारे लोग 90% तो क्या करते हैं परिक्रमा करके, सारे लोग परिक्रमा करके करते हैं. तुमको भी करना है, तुम लोग चोज कर लो कौन सा करना है. तुमकुमा को सेरा डी पेसी, अब वो चीज पूछ रहा है जो नहीं आते हैं, है ना. आजकल जाके क्वेश्चन उठाओगे तो पता चलेगा, क्या पता क्या पूछ दिया सर, कहा क्या न्यूज में है क्या नहीं. आप पढ़ते जाओ, मेरे पढ़ाने के बाद क्वेश्चन छूटेंगे नहीं, बस यही जान के रखना. तो ये एटलस में ये सब देना नहीं चाहिए ना, हटा देना चाहिए. हम लोग क्या है ना, परहैप्स जानते नहीं हो कि यूनाइटेड स्टेट्स के लोग सारी चीज़ें जानते हैं विश्व का, और हम लोग थोड़ा सा भी मिल जाता है अरे यार छोड़ दो ना क्या करना. अब जाके एनसीईआरटी पढ़ोगे तो सब दिखेगा, ये सब भी ओल्ड एनसीईआरटी पढ़ोगे जाके, तो क्लास 6, 7, 8 का लोग पढ़ते हैं. विच आर द माउंटेन रेंजेस वी हैव सीन, कोट डी मेरिडा, सेरा पकराइमा एंड देन सेरा डी टुमुकुमा. कुछ लोग कोर्ट में मैरिज करते हैं, कुछ लोग सारे लोग परिक्रमा, एंड दिस इज व्हाट आई सेड दैट सेरा डी टुमुकुमा. तुमको भी करना है, इज इट ओके? नाउ आई सेड दैट ये कौन सा माउंटेन रेंज है, एंडस, क्लियर है आप लोगों को? ये कौन सा है इस टेल में, सेल्वास. तो मेरे साथ जो अगला है ये आपने कर चुके हैं, और हम लोग देखने जा रहे हैं ट्रॉपिकल वेजिटेशन और कुछ डेजर्ट काइंड ऑफ वेजिटेशन. लानोस क्या है, ये सुना है या नहीं सुना है? ये भी नहीं सुना, सुना है, यही दोनों माउंटेन के बीच में बन रहा है वो. लानोस कैंपोस, लानोस कैंपोस कटिंगा. क्या क्या बोला मैंने, लानोस कैंपोस कटिंगा, देन आई सेड दैट सर्टाओ. जहां पे कटिंगा है उसी रीजन में आई एम टेकिंग यू सर्टाओ. विच आर द 3 आई सेड दैट टेल मी, लानोस, पहले दिमाग में स्टोर करें, लानोस कटिंगा, सॉरी कैंपोस, लानोस कैंपोस कटिंगा सर्टाओ. सपोज यू आर इन द सफारी इन द आई सेड सवाना रीजन में गए हो, और आप वहां पे क्या कर रहे हो, सफारी में मजे कर रहे हो, डांस भी चल रहा है, म्यूजिक भी है, एंड देन यू हैव अ कैंपा कोला ऑल्सो. क्या है आपके पास? यही हमारे इंडिया में सबसे फेमस हुआ था कैंपा कोला, अब पेप्सी वगैरह तो बाद में आए, कैंपा कोला पी रहे हैं आप लोग, मजे कर रहे हो, अचानक पीछे से 2 लायन आ गए एंड दे आर वेरी थर्स्टी, क्योंकि सवाना में कम रेनफॉल होता है, दे आर वेरी थर्स्टी. वहां पे आप तो रहोगे नहीं, भाग जाओगे. सो लायन को क्या पीछे से मिला, यस टेल मी, लानोस लायन को क्या दिखा, कैंपा कोला. लानोस कैंपोस, यस. और कैंपा कोला को क्या करते हैं लोग, ऊपर का ढक्कन हटाते हैं, अभी भी आज के दिमाग में स्ट्राइक करता है, कट, एक आवाज आती है, काटा. लायन ने कैंपा कोला का काटा
सर, अरे अरे हटाओगे सर तभी तो पियोगे, तो लानोस कैंपोस कटिंगा सरटाओ. विच आर द नेम आई सेड दैट? लानोस कैंपोस कटिंगा सरटाओ. कैन यू रिमेंबर? लॉयन ने कैंपा कोला का काटा सर. लानोस कैंपोस कटिंगा सरटाओ. This is, I said that, what is this? Equator. And आपको पता है कि along the equator what comes? Northeast trade wind. And what comes? Southeast trade winds. Is it clear? Northeast trade wind and? So, यहां पर क्या थे? माउंटेन रेंजेस, यस और नॉट? तो ये माउंटेन रेंजेस एक्ट एज एन व्हाट? ऑब्स्ट्रक्टिंग इट. और दूसरी साइड क्या हो गया? ली वॉर्ड. तो ली वॉर्ड में क्या हो जाएगा? रेनफॉल रिड्यूस्ड, यस और नॉट? और सवाना का जो मतलब होता है रेनफॉल इज बिटवीन 35 टू, और यहां पे कितना रेनफॉल हो रहा है? 35 टू 75. Is it clear? How much rainfall? 35 to? 75. और आपको याद हो ये ब्राजीलियन हाईलैंड, यस आर नॉट? और यहां से कौन सा आ रहा है? साउथ ईस्ट ट्रेड विंड. अगेन देयर इज, आई सेड दैट व्हाट? सवाना 35 to 75. एंड दिस इज, आई सेड दैट कैंपोस. क्या क्या बोला मैंने? ध्यान से इधर देखे, लानोस and this is campus. So Llanos and which one? Campus. ये दोनों सवाना है जिसको बोलते हैं ट्रॉपिकल ग्रासलैंड. दिस आर व्हाट आई सेड दैट ट्रॉपिकल ग्रासलैंड. एंड व्हाट शुड बी द रेनफॉल? 35 टू. लेकिन यदि आपने यहां देखा होगा, दिस इज आई सेड दैट ये सेरा डी पक्रिमा. अरे याद है ना सेरा दीपक रहीमा, इसके बाद क्या था? तुमुकुमा को. उसके बाद ये ओपन नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड एबल टू कम हियर एंड दे आर ब्रिंगिंग मॉइस्चर इन दिस रीजन रेनफॉल. इन दिस रीजन रेनफॉल एंड दैट इज कॉजिंग एवरग्रीन फॉरेस्ट थ्रू आउट द ईयर. नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड एंड साउथ ईस्ट ट्रेड विंड एपनिंग थ्रू आउट द ईयर एंड दैट कन्वर्टेड इन टू वॉट? सेल्वास. समझ में आ गया. और ये लानोस कहां पे? नॉर्दर्न हेमिस्फीयर. एंड कैंपोस किस में? सदर्न हेमिस्फीयर ऑफ ब्राजील. इट इज क्लियर? यस आर नॉट? सो आपको दिख रहा होगा, दिस इज आई सेड दैट लानोस एंड देयर इट इज आई सेड दैट कैंपोस. इसलिए बता रहा हूं कि आप लोगों के दिमाग में हो कि क्या चीजें होती, नहीं तो मेंस में ये पूरा काम आएगा, इतना मुझे बताना नहीं होता. लानोस ट्रॉपिकल ग्रासलैंड. अनदर ट्रॉपिकल ग्रासलैंड इज व्हाट? कैंपोस. ये इसको कौन सा ट्री कहते हैं? कौन सा? सवाना. एंड आपको बायोम और जीसी लियोन का सेकंड हाफ का जो बुक है, यही सारी चीजें वहां पर. एक सवाना और सुडान टाइप ऑफ क्लाइमेटिक जोन्स आर देयर. शैल आई रिमूव? और इस रीजन में, जस्ट इस रीजन में बहुत कम रेनफॉल हुआ एंड दीज आर कन्वर्टिंग इन टू डेजर्ट. जहां पे रेनफॉल कितना हो गया? 25 सेंटीमीटर से कम. दो ऐसे जगह हैं जहां पे बहुत हाइट थी और इसके वजह से दूसरे साइड साइड नहीं हुआ. जब यदि हाइट इतनी होगी तो यहां से मॉइस्चर आया एंड इट इज कॉजिंग रेनफॉल दिस साइड. बट दिस इज आई सेड दैट व्हाट? सम राइन रेनफॉल. बट इफ द हाइट इज मोर देन दिस तो सारा रेनफॉल इधर ही होगा. दिस साइड विल बी व्हाट? वेरी लेस. And it will convert into desert vegetation. तो यहां पर दो जगह पर desert vegetation. What I said that? And this is, I said that Katinga. And this is what? Sartao. Katinga and Sartao are what? Desert vegetation. Yes, Anna?
desert vegetation. Vegetation. Yes. Yes. ये हाईलैंड है ना? लीवर साइड हाईलैंड से होता है। हाँ, तो इधर लीवर साइड इधर हो रहा? ऐसे है ना? यहाँ पर क्या दिख रहा है? हम छोटा सा ही है, ये रीजन छोटे-छोटे से हैं, जहाँ पे हिल्स ज़्यादा हाइट के। तो जहाँ पे ज़्यादा हाइट्स के हैं, वहाँ पर क्या बन गया? डेजर्ट्स। इधर इसके लिए? क्योंकि दूसरी जगह रेनफॉल नहीं हो पाया। डेजर्ट्स के लिए क्या होना चाहिए? रेनफॉल शुड बी लेस देन 25 सेंटीमीटर। रेनफॉल शुड बी, इज इट ओके? सो विच आर द वेजिटेशनल स्ट्रक्चर? इज टेल मी, लानोस, कैंपोस, यस टेल मी, कटिंगा, सर्टाओ। एंड इसमें लानोस एंड कैंपोस आर व्हाट? ट्रॉपिकल ग्रासलैंड। एंड देन कटिंगा एंड सर्टाओ आर डेजर्ट वेजिटेशन। इट इज क्लियर? नेक्स्ट वन, दिस इज योर सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट। ये क्या है? नाउ द नेक्स्ट वन इज अटाकामा डेजर्ट। यहां पे पेरू और चिले के पास क्या देखेंगे? स्टेल में। एंड दिस इज, आई सेड दैट कमिंग अंडर व्हाट? सब ट्रॉपिकल इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। एंड दिस इज व्हाट? सो अटाकामा डेजर्ट। विच डेजर्ट? डेजर्ट के लिए रेनफॉल, डेजर्ट रेनफॉल के लिए क्या होना चाहिए? विंड शुड, एयर शुड गो अप और एयर शुड कम डाउन? व्हेन दे विल गो अप, देयर विल बी कंडेंसेशन एंड देन रेनफॉल। लेकिन सबट्रॉपिकल हाई प्रेशर में क्या होता है? एयर इज डिसेंडिंग, देयरफॉर इट इज हाई प्रेशर बेल्ट। यस और नॉट? सो एयर डिसेंडिंग नेचर, किसी से पूछूंगा शायद कोई नहीं बताएगा व्हाई द एयर इज डिसेंडिंग। यस, चलो मैंने बोला एयर वहां डिसेंड कर रहा है। वो तो अलग चीज़ है, वो ट्रॉपिकल स्टर्ली जेट स्ट्रीम बनाता है। छोड़ दो, फिलहाल यहाँ पे एयर डिसेंड करता है। वो आपसे इसलिए पूछा कि हाउ मच यू आर नोइंग अबाउट क्लाइमेट। सब ट्रॉपिकल जेट स्ट्रीम से होता है, लेकिन कैसे होता है वो कैसे अभी नहीं बता सकता मैं। क्लियर? वो क्लाइमेट का सेक्शन है। वही तो मैं पूछ रहा हूँ, व्हाई इट इज डिसेंडिंग। चलो ठीक, मुझे अब क्लाइमेट का नहीं, मुझे मैं केवल समझा रहा हूँ। आप लोग जाकर अच्छे से इस सेक्शन को पढ़िएगा, और दिक्कत हो तो खाली समय में मेरे से यू कैन आस्क मी, क्योंकि ये पूरी क्लाइमेट के बेसिक्स है और कई बेसिक्स आपको बाहर पता ही नहीं रहता है लोगों को क्यों हो रहा है। अटाकामा डेजर्ट पॉइंट, आई सेड दैट यहाँ पर इट इज एन सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट। एंड अनदर, यहाँ से कोल्ड पेरुवियन करंट। विच ओशन करंट मूव्स? कोल्ड पेरुवियन करंट। And what is the meaning of cold Peruvian current? It is also known as Humboldt current. It is clear? So, when cold ocean current will cross from this region, then coastal region will be cold or warm? Cold means air pressure will be high. Yes or not? Or wind kidhar se kidhar aata hai?
इधर से इधर आएगा. अब इफ इट इज हाई तो इसका मतलब इट विल मूव अवे फ्रॉम द कोस्ट. यस आर नॉट. इफ द कोस्टल रीजन इज अ कोल्डर देन इट विल बी द विंड विल मूव टुवर्ड्स द कोस्ट और अवे फ्रॉम द कोस्ट. सिंपल. यहां पे हाई प्रेशर तो विंड तो आएगा नहीं. यहां पर इट विल बी ऑफशोर विंड. व्हाट विल हैपन? इट विल लीड टू व्हाट? ऑफशोर विंड पैटर्न. पहला तो सबट्रॉपिकल है. सेकेंड इट इज आई सेड दैट कोल्ड पेरिवियन करेंट एंड देयर फोर दिस रीजन कन्वर्ट्स इनटू अटाकामा हॉट डेजर्ट. अटाकामा शैल आई रिमूव? अटाकामा हटाऊ मैं? सो व्हाट आर द टू फैक्टर्स फॉर द फॉर्मेशन ऑफ दिस डेजर्ट? सबट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट एंड देन कोल्ड पेरुवियन करेंट. वैसे चार फैक्टर होते हैं. इंटीरियर कॉन्टिनेंटलिटी एंड अदर फैक्टर इट इज ऑल्सो देयर. इट इज व्हाट? एक तो देख लिया आपने. कौन कौन सा आपने देखा? सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट देख लिया, पेरुवियन एंड अदर. यहाँ पे किसी वो तो हमने बता दिया इंटीरियर कॉन्टिनेंटलिटी. यस एनीबडी? लीवार्ड इफेक्ट. क्या बोला मैंने? चलिए सेल आई रिमूव ना. इसमें लीवार्ड इफेक्ट का रोल नहीं है. इंटीरियर कॉन्टिनेंटली का भी रोल नहीं है. द नेक्स्ट वन आई सेड दिस इज सबट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट और यहां से इक्वेटर की तरफ क्या जाता है? साउथ ईस्ट ट्रेड विंड. और यहां से क्या आएगा? टेल मी. वेस्टर्लीस. एंड वेस्टर्ली को किसने रोका? एंडिस. और एंडिस का हाइट कम है या ज्यादा है? बहुत ज्यादा. और इसके तरफ से ली वाइड बन गया और ये बन गया पेटागोनिया कोल्ड डेजर्ट. अंडरस्टूड इट? तो पेटागोनिया कोल्ड डेजर्ट हाउ इट फॉर्म्स? टेल मी. लीवार्ड इफेक्ट. यस आर नॉट? ये छोटे माउंटेन्स नहीं थे. दिस एंडिस माउंटेन रेंजेस आर नॉट स्मॉलर. सो इट इज पेटागोनिया. विच वन आई सेड दैट? कोल्ड डेजर्ट. कोल्ड डेजर्ट इसलिए क्योंकि ये टेम्परेट जोन में. यस आर नॉट? सो वी हैव अंडरस्टूड अबाउट द वेजिटेशनल स्ट्रक्चर. सो क्या क्या बोला मैंने? दिस इज सेलवास लानोस ट्रॉपिकल ग्रास लैंड. लॉयन ने कैंपाकोला का कैंपोस काटा सर कटिंगा सरटा. कटिंगा सरटा. इज इट क्लियर? सरटा. नॉट आइस. अंटार्कटिका आइस है तो डजंट मीन डेजर्ट का. फिर अभी डेफिनेशन फिर मैं डेजर्ट पढ़ाने लग जाऊंगा. डेजर्ट का मतलब कई प्रकार से डेजर्ट देखते हैं. क्लियर? अंटार्कटिका इज अ कोल्ड डेजर्ट. लद्दाख इज अ कोल्ड डेजर्ट. तो लद्दाख में क्या आइस भरा हुआ होगा? कोल्ड मीन्स टेम्परेचर. कोल्ड टेम्परेचर वहाँ पे कैसा है? ठंडा है. डेजर्ट का मतलब होता है लैक ऑफ वेजिटेशन. यस रेनफॉल शुड बी वेरी लेस. तो मोस्ट इंपॉर्टेंट लैक ऑफ वेजिटेशन. लद्दाख में आपको वेजिटेशन नहीं दिखेगा. अंटार्कटिका में वेजिटेशन नहीं दिखेगा. अंडरस्टूड? टेम्परेचर. यस सर. नॉट बिलो. ऐसा कुछ नहीं है. लद्दाख में ऐसा नहीं है कि आप बोलोगे सर बिलो माइनस डिग्री चला जाएगा. 10 डिग्री आल्सो. पेटागोनिया में जाओगे 15 डिग्री सेल्सियस आल्सो देर. लेकिन 15 डिग्री सेल्सियस क्या बोला जाता है? कंपेरेटिवली कोल्ड. तो हम लोग ये टेम्परेट जोन है. कैसा जोन है ये? तो टेम्परेट जोन का मतलब ही होता है कंपेरेटिवली व्हाट? नॉट. क्लियर? तो यहाँ पे जितने भी डेजर्ट है उनको कोल्ड डेजर्ट बोला जाएगा. और अंटार्कटिका एंड ग्रीनलैंड दीज आर द डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स. इट इज क्लियर? एक है ग्रैंड चाको. बस इतना ध्यान रखिएगा कभी वर्ड आ जाए. ग्रैंड चाको मीन्स हंटिंग लैंड. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? हंटिंग लैंड. और ये आपको ब्राजील से होते हुए अर्जेंटीना तक जा रहा है. ग्रैंड चाको. क्लियर? ग्रैंड चाको. चकने का मतलब क्या होता है? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ चक? टेस्ट करना. चखना पंजाबी में बोलते चक दो. अरे चक दो इंडिया सुना था ना. हाँ
उठा लेना। अच्छा चकदो देख ली, यही नहीं पता था चकदो का मतलब क्या है। चकना का मतलब होता है उठाना, अंडरस्टूड, दिस इज अ पंजाबी वर्ड। एंड देन पंजाबी उठाने को, किसी चीज को पकड़ के उठाने को बोलते हैं चुक लो, क्या कर लो। यहाँ पे ग्रैंड को चक करके हंटिंग वाले भाग रहे हैं। एंड दिस इज ऑलरेडी यू नो दैट पैम्पास टेम्परेट ग्रास लैंड, इज इट क्लियर। सो वेजिटेशनल स्ट्रक्चर में क्या क्या नाम लो वाला है, टेल मी फर्स्ट। सेल्वास, लानोस, कैंपोस। लानोस एंड कैंपोस आर ट्रॉपिकल ग्रास लैंड। एंड देन कटिंगा, सर्टाव, काटा, सर, दीज आर वेजिटेशनल। कैसा वेजिटेशन? डेजर्ट, यस ना। देयर आफ्टर आई सेड ग्रैंड चाको, एबल टू लोकेट हंटिंग लैंड एंड पैम्पास, ऑलरेडी यू नो दैट टेम्परेट ग्रास लैंड। और टेम्परेट ग्रास लैंड में क्या होता है, टेल मी। वीट कल्टिवेशन, एंड दिस इज सेकेंड बेस्ट सॉयल इन द वर्ल्ड, प्रेरी सॉयल। और यहाँ पर मैंने क्या बताया था, फजेंडा याद है आप लोगों को, ये कौन सा प्लेटियो, टेल मी, बता चुका हूँ मैं। एंड दिस इज विच प्लेटियो, माटो ग्रासो। देखते चले, बहुत सारी चीज बताया जा चुका। एंड दिस इज बोलिवियन प्लेटियो, एंड दिस इज प्लेटी ऑफ माटो ग्रासो। यहाँ पर अच्छा ये लिख लेंगे, यहाँ पे लगून लेक है माराकाइबो, विच लेक इन वेनेजुएला, विच लगून लेक माराकाइबो, माराकाइबो इन वेनेजुएला। इज इट ओके, माराकाइबो लेक। दिस इज आई सेड दैट, अभी बताया था कोटोपैक्सी, एंड देयर इज एन व्हाट आई सेड दैट चिम्बोराजो, कोटोपैक्सी एंड चिम्बोराजो, कहां पे, इक्वाडोर, वेयर दिस माउंटेन वोल्केनिक पिक्स, कोटोपैक्सी एंड चिम्बोराजो, याद है बताया था अभी मैंने, कोटोपैक्सी एंड चिम्बोराजो, इक्वाडोर। एंड दिस वन विच लेक, टिटिकाका, एंड वेयर इट इज, वेयर इट इज, बोलिविया and Peru border, it is the highest navigable lake in the world. And which peak is this, bataya hu, which peak is this, anaconda, aconcagua, aconcagua, the highest peak, aconcagua, yaad ho gaya, is it okay? Maracaibo, Cotopaxi, Chimborazo, Lake Titicaca, and which one? Aconcagua. और यहाँ पे अब कुछ gulfs बता रहे हैं, this is what I said that, Gulf of Guayaquil, which one I said that, Gulf of Guayaquil, Gulf of, और ये कहाँ पे, जहाँ पर रिक्वायर्ड हो रहे हैं, Galapagos, यहाँ से स्टेट में आ जाएंगे तो G4 Galapagos, and this is Gulf of Guayaquil, Gulf of Guayaquil, Galapagos Island and Guayaquil, can you able to see? ये क्या है आपका, Peru Chile Trench, Guayaquil, Galapagos Island, और ये क्या है आपका, Angel Fall, और ये क्या है, रेड कलर, फजेंडा, मिनास ग्रास, रियो डी जेनेरियो, साओ पोलो, सैंटोक्स, अंडरस्टूड, और द रेड कलर इज फजेंडा, कॉफी स्टेट, एंड दिस इज व्हाट इज अटाकामा डेजर्ट, पैटागोनिया, अंडरस्टूड इट। और जो कर चुके हैं वो दिखाया मैंने, और उसके बाद ये क्या है आप देख रहे हैं, गल्फ ऑफ, बस ये ध्यान रखिएगा कौन जॉर्ज किस कॉन्टिनेंट के साथ है, लेकिन आप उसको तभी याद रख सकते हैं जब वो आप देखेंगे किस कंट्री के साथ है, अर्जेंटीना में। ध्यान से पहले, गल्फ ऑफ सैन जॉर्ज, गल्फ ऑफ सन मटियास, एंड देन द फेमस
I said that Rio de la Plata. Which are that I said that? Gulf of San George. तो सन है जॉर्ज बुश का, वो क्या है, मट्टी में खेल रहे हैं, सन मटियास. एंड देयर इज आई सेड दैट फेमस एस्चुरी ऑफ ब्राजील. एस्चुरी समझते हैं ना, जहां पे डिपोजिशन ऑफ सेडिमेंट्स नहीं हो, जैसे लाइक नर्मदा तापी, दीज आर मेकिंग एस्चुरी, दे आर नॉट द मेकिंग डेल्टा. सो द रायो डी ला प्लाटा, व्हिच वन आई सेड दैट द यहां पे एस्चुरी बन रहा है, Rio de la Plata. So which are the important water body in the coastal zone we have been able to see? Yes? Yes? Gulf of Guayaquil, Gulf of San George, San Matias and Rio de la Plata. Is it clear? This is the famous state Magellan. Magellan state, ध्यान से देखें, which state I said that? Magellan state. और किसके बीच में, यहां पर ओनली वन ऑफ द ज्योग्राफर हु हैज क्रॉस दिस, आपको पता है ये फैकलैंड आइलैंड है अर्जेंटीना. एंड यहां से वन ज्योग्राफर वॉज इन द सर्च ऑफ, ही इज एन एक्सप्लोरर. And Magellan, he come from this region and then moved to the different parts of the world. इसके लिए ऐसा हो गया था कि ये भूल गया था कहाँ जाना है. And even then, that is भूलने का मतलब कि they have, I said that somewhere misguided by the others and he has entered into some other place. और उस समय it is not we have a best technology कि हम लोग we can be able to identify roots into the water. And he has crossed those three this or is it जिंदा रहने के लिए ही हैज ईटन, आई सेड दैट माउस, ही हैज ईटन, आई सेड दैट द वुड्स ऑफ द व्हाट, बोट्स, उसको क्योंकि वुड्स में भी क्या, इट इज आई सेड दैट कार्बोहाइड्रेट्स, यस ना, दिस दिस वे दैट दे हैव सेव्ड देयर लाइफ्स. और यहां से क्रॉस किए थे मैगलेन, और ये मेन आइलैंड ऑफ साउथ अमेरिका एंड दिस इज अ टेरा डेल फेगो, इसके बीच में विच एंड इज कनेक्टिंग पैसिफिक ओशन विद द अटलांटिक ओशन. Yes, Magellan Strait. Strait का मतलब होता है small channel of water connecting two water bodies. Small channel of water connecting two large water bodies. This side is Atlantic Ocean and this side is which water body? Pacific. ये आपको पता है क्या है? Magellan Strait everyone has done. और ये क्या है आपका? Angel Fall on which river? Galsa. Understood it? Able to locate, करवा चुका हूँ पहले. और ये क्या है, यस टेल मी, मेनास ग्रास, यस टेल मी, रियो डी जेनेरियो, सैंटोक्स, साओ पोलो एंड दिस रेड कलर इज रिप्रेजेंटिंग व्हाट, फजेंडा, कॉफी प्लांटेशन, कॉफी स्टेट. दिस इज विच डेजर्ट, अटाकामा, इट इज इन हॉट. And it is formed through the two factors. Which are the two factors? Tell me first. Cold Peruvian current and subtropical high pressure belt. Understood it? And this is, I said that cold Patagonia. And it is under the leeward effect. Yes or not? Westerlies which are coming. These are the westerlies and then they are getting what? Leeward side of it. Yes? Now the rivers of South America. Fresh page में बनाएंगे जिनको बनाना है. Rivers of South America. Which river is this? Magdalena. Which river is this? Magdalena. और ये कौन सा रिवर होगा?
Orinoco. Which river is this? और ये कौन से कंट्रीज में? वेनेजुएला. Orinoco की ट्रिब्यूटरी चिवरीन, चिवरीन ट्रिब्यूटरी इज गौजा. और ये मेन रिवर कौन सा जा रहा है? Amazon. Which one? Amazon. तो पहले हम लोग देखेंगे, पहले ध्यान से, पहले कुछ नाम से आप क्या हो जाए, गेट अवेयर एंड फैमिलियर विद दिस. तो ध्यान से देखेंगे, दिस ब्लू, दिस इज रेड कलर इज Amazon. और पहले नाम से, डू नॉट राइट एनीथिंग. दिस इज निग्रो, एबल टू लोकेट. दिस इज पुरुष. ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी थी निग्रो. द राइट बैंक ट्रिब्यूटरी क्या देखा हमने? पुरुष. एंड देयर आई सेड दैट मेडेइरा, तपाजोस, झिंगू. एंड ये ट्रिब्यूटरी नहीं है. दिस इज नॉट द ट्रिब्यूटरी. झिंगू इज द ट्रिब्यूटरी. एंड दिस इज आई सेड दैट हियर इट इज. टोकेंटिस. दिस इज आई सेड दैट साओ फ्रांसिस्को. विच वन? So let us come here and we are watching. I said that which rivers are there? This is Magdalena. And this one is, I said that what? Orinoco. In which country? And now this red color represents Amazon. And what is the left bank tributary of it? Negro. So left mein kya dikh raha hai? Negro. Thereafter I said that Purus. Kya dekha aapne? Purus. अच्छा, महिलाएं हिंदी में बोला जाए तो दो चीज़ें होती है, मेल एंड फीमेल को कहते हैं पुरुष एंड महिलाएं. क्या बोलते हैं? दोनों में जल्दी मैड कौन होता है? पुरुष. पुरुष क्या हो गया? मैड हो गया. मडेइरा. दोनों में जल्दी गुस्सा कौन होता है? तब कौन जाता है? पुरुष. पुरुष क्या है? मैड हो गया. और वो क्या हो गया? तप गया. पुरुष, मडेइरा, तपाजोस. व्हाट आई सेड दैट? पुरुष, मडेइरा, तपाजोस. एंड दीज आर द राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज. पुरुष, मडेइरा, तपाजोस. पुरुष क्या हो गया? मैड. यस, जनरली आप देखते हो. और तप भी जाता है. तप जाता है ना? पुरुष, मडेइरा, तपाजोस. डू यू नो झिंगू? जानते हैं झिंगू? ड्यूरिंग द रेनी सीजन वन टाइप ऑफ साउंड कम्स फ्रॉम द आउटसाइड. थोड़ी सी साउंड आती रहती है. वाइफ कुछ नहीं कहती है, वो हमेशा थोड़ा बोलते रहेगी. दी किससे वो तप गया? झिंगू से. किससे? So I said that Purus, Madeira, Tapajos, Jingu. Can you remember? Purus, Madeira, Tapajos, Jingu. These are the right bank tributaries. Again, first, which are the rivers we have seen? Magdalena, Orinoco, Amazon. Amazon, left bank tributary? Negro. What did I say that? Negro. Right bank tributary? पुरुष, मडेइरा, तपाजोस, झिंगू. कैन यू रिमेंबर? यस, दिस आर द राइट बैंक ट्रिब्यूटरी ऑफ Amazon रिवर. एंड दिस इज आई सेड दैट टोकेंटिस. रिमेंबर विच वन आई सेड? टोकेंटिस. कैन यू रिमेंबर इन योर माइंड? अरे टोक दिया. साओ फ्रांसिस्को. विच वन आई सेड दैट? ब्राजीलियन हाईलैंड से क्रॉस कर रहा है साओ. कभी कभी कोई किसी को टोक देता है ना और जाकर वो मर जाता है. बोलते हैं ना, जैसे कोई टोक दिया, मैं इंटरव्यू देने नहीं जाऊंगा. आप लोग भी ऐसे ही करते हैं कुछ. कई लोग होंगे इस क्लास में ऐसे. द कैट हैज क्रॉस्ड, वेटिंग फॉर समवन टू क्रॉस. यस, वी आर स्टिल. आई सेड दैट सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म देखा क्या जाए, हमारे दिमाग में रिफॉर्म नहीं है. स्टिल वी आर वेटिंग समवन हैज टू क्रॉस. कैट हैज क्रॉस बिकॉज इफ आई विल क्रॉस समथिंग बैड विल हैपन. अच्छा, दे आर डिसाइड योर फ्यूचर.
सो आई सेड दैट, हमने क्या बोला, टोक दिया और किसमें कन्वर्ट हो गए, डेड बॉडी को क्या बोला जाता है, डेड बॉडी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सव, क्या बोलते हैं, कोई टोक दिया और आप क्या है, सव, मैं बदल गया, सव फ्रांसिस को, यहां पे पहले आप देखेंगे, सो विच आर द रिवर वी हैव सीन दिस साइड, मैग्डलेना, ओरिनोको, एमेजोन, एंड इट्स लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी निग्रो, पुरुष, मैडेरा, तपाजोस, किससे तप गया, जिंगू, अंडरस्टूड, टोकंटिन्स साउथ फ्रांसिस्को, टोकंटिन्स, देयर आफ्टर आई सेड दैट दिस इज व्हाट आई सेड, पराग्वे, दिस इज आई सेड पिल्कोमायो, पता नहीं क्यों पिल खा के मर गया, पराग्वे एक लड़का नाम था, पिल को खाकर मर गया, पिल्स समझते, कई स्टोरी सुना होगा, पिल्स सोने वाला खा लिया और मर गया, पिल को मायो, और जब मर गया तो प्राण निकल गया, यस, एक पराग नाम का लड़का है, उसने क्या खाया, पिल को खा गया, मर गया, और मर गया तो इसका मतलब प्राण निकल गया, प्राणा, सो प्राणा की ट्रिब्यूटरी कौन है, अरे प्राणा कुछ मूवी सुना है, इराना, तो प्राणा, सो व्हाट आई सेड दैट, क्या क्या बोला मैंने, बस मेरे से ही ध्यान रखना, आप लोग मत ध्यान दो, परागुए पिलको मायो, परागुए पिलको मायो, परागुए पिलको मायो एंड पराना, कैन यू रिमेंबर, सो अगेन आई एम गोइंग टू से, एंड पराना इज द मेन एंड देयर ट्रिब्यूटरीज आर परागुए एंड पिलको मायो, परागुए एंड पराग पिल को खाकर मर गया, एंड दिस इज द ट्रिब्यूटरी ऑफ पराना, फर्स्ट अगेन मैग्डलेना एबल टू लोकेट, ओरिनोको, एमेजोन, निग्रो, पुरुष, मडेरा, तपाजोस, जिंगू, अनदर इज सेड दैट टोकंटिन्स, एंड टोकंटिन्स के बाद हमने बोला साओ फ्रांसिस्को, विच वन, साओ फ्रांसिस्को, दिस इज विच वन आई सेड दैट, उरुग्वे रिवर, विच वन, उरुग्वे कंट्री है, विच वन आई सेड दैट, उरुग्वे, कैन यू रिमेंबर इन योर माइंड विच, उरुग्वे नेम, उरुग्वे कंट्री, एंड इसकी भी एक ट्रिब्यूटरी है निग्रो, कैन यू रिमेंबर, उरुग्वे ट्रिब्यूटरीज निग्रो, सो विच आर द रिवर्स ऑफ साउथ अमेरिका, मैग्डलेना, ओरिनोको, एमेजोन, मुझे याद है, मैं बार बार आप लोगों के लिए बोल रहा हूँ, सो आप लोग भी बोले, आई सेड एमेजोन, निग्रो, पुरुष, मडेरा, तपाजोस, जिंगू, टोकंटिन्स, साउथ फ्रांसिस्को, फिर एक पराना रिवर है, प्राग नाम तो लगा है, प्रागुए, पिल्को मायो, एंड देन पराना, यस, और एक हमने देखा क्या, उरुग्वे, एंड इट्स ट्रिब्यूटरी इज निग्रो, इज इट क्लियर टू यू, ये गल्फ ऑफ क्वैक्विल आप देख चुके हैं सारा, यहां पर पैम्पास रीजन से एक विंड ब्लो करती है, दैट्स नेम इज पैम्पेरो विंड, विच विंड, सो अर्जेंटीना के पैम्पास रीजन से नॉर्थ की ओर मूव करती है, दैट्स नेम इज पैम्पेरो, और ये हॉट विंड होगा या कोल्ड विंड होगा, क्यों, क्योंकि ये हाई लैटिट्यूड से किधर की ओर जा रही है, लो लैटिट्यूड, एनीथिंग विच इज कमिंग फ्रॉम हाई लैटिट्यूड मिस कोल्डर जोन, टू द लो लैटिट्यूड मिस हॉटर जोन, सो इट विल बी ऑलवेज कोल्ड, पैम्पेरो, यस, और विच ट्राइब इज देयर इन अर्जेंटीना एंड पराग्वे बॉर्डर पर, गाउचोस, विच ट्राइब, गाउचोस, गौ को चूज करो और अर्जेंटीना में प्रेरी लैंड पे खेती करो, पैम्पास, गौ चूज, सो जस्ट, और एक पास देख लीजिएगा, उस प्लाटा पास, उस प्लाटा,
इट इज कनेक्टिंग चिली एंड अर्जेंटीना. लिख लेंगे उस प्लाटा पास कनेक्टिंग चिली एंड अर्जेंटीना. चिली एंड अर्जेंटीना. Which one I said that? Chile and Argentina. So, South America. What we have done? South America. So, मैं बोलते जा रहा हूँ, ध्यान से सुनना है आपको. You should not see. I said 60 to 70 million years ago. इधर ध्यान दें आप. 60 to 70 million years ago, साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंटल प्लेट मूविंग वेस्टवर्ड एंड नास्का प्लेट मूविंग ईस्टवर्ड. द डेंसर नास्का प्लेट सबडक्टेड बिलो. ड्यूरिंग द सबडक्शन देर इज एन एक्रिशनरी वेस्ट सेडिमेंट एंड विच सेडिमेंट रिवर डिपोजिट सेडिमेंट. दिस सेडिमेंट्स आई सेड दैट अंडर द कंप्रेशनल फोर्स बक्कल्ड इनटू द फोल्ड माउंटेन ऑफ एंडेस फ्रॉम द नॉर्थ टू साउथ. And parallel to this, the world longest trench has been formed, and it is known as Peru-Chile Trench. At the same time, this western part of South American region is facing explosive volcanic eruption and intensive earthquake. And at the back of it, there is a formation of plateaus, like I said, that which plateaus? Bolivian plateau and plateau of Mato Grosso. And a part of this, there are some other mountain ranges are also there, which is formed very early. And these are, I said, that Cote de Mereda, कुछ लोग Cote Memares, and then Sierra Pacaraima, सारे पकरिमा करके. And other is, I said, that Sierra de Tumucumac. तुमको भी करना है. So these are there. Because of these mountain ranges, यहाँ पर a climatic vegetation has been created, and that is, I said, that हमने बोला Llanos, Campos, Caatinga, and Sertao. Llanos and Campos are tropical grassland. Yes or not? One is the north of equator, Llanos, and then Campos in south of equator. Llanos is in the Venezuela region and Campos is in Brazil region. Is it clear? Thereafter we have been able to see, I said, Caatinga and which one? Sertao. Clear? These are desert vegetation nearby Brazilian highland. Thereafter we have seen, I said, there is a Grand Chaco hunting land, and there is a which one? Pampas, temperate grassland. It is clear. And another point we have seen, the two more vegetation, Atacama hot desert and which one? Patagonia cold desert. Atacama hot desert, it is formed in the tropical region, subtropical high pressure belts presents. Another I said that cold Peruvian or Humboldt current created colder zone to be high pressure, therefore the winds are not onshore but away from the shore, offshore. So therefore it has been converted into, I said, yes, desert. एक ही ऐसा वर्ल्ड में रीजन है, लिख लेंगे इसी रीजन में इक्विक. एक ही इक्विक वर्ल्ड का सबसे लोएस्ट रेनफॉल इन द अटाकामा डेजर्ट. वर्ल्ड का सबसे लोएस्ट रेनफॉल 0.15 सेंटीमीटर रेनफॉल. 1 सेंटीमीटर भी नहीं है. How much? एक ही रीजन है. एक ही से याद रहेगा, इक्विक. और किस डेजर्ट में है? अटाकामा डेजर्ट. और यहां पर ही एक ऐसा जगह है सी से कॉपर और सी से चुकी कमाटा. इसी अटाकामा डेजर्ट में विच वन आई सेड दैट इक्विक एंड आई सेड दैट व्हाट कॉपर विच रिजर्व कॉपर रिजर्व सी से कॉपर सी से चुकी कमाटा. जरूरी नहीं है, छोड़ दो, मैं भूल गया, वहां जरूरी नहीं है, बस लेस देन 1 सेंटीमीटर याद रखो. वेरी लेस. Is it clear?
So which are the two deserts we have been able to see? Atacama, hot desert. And what are the two factors causing? Yes, tell me. Cold Peruvian current and subtropical high pressure belt. Lekin cold Patagonia desert, it has been formed due to the leeward side of westerlies are not able to go there, is it? So we have been able to see. Uske baad hum logon ne dekha tha, I said that Venezuela is number one in world, said petroleum reserve. Yes or not? Aur wahin par hum logon ne Angel waterfall. Yes or not? Angel. To hume kya dikha? Ecuador mein two mountain peaks are Cotopaxi and which one I said that? Chuki Camata. Sorry, Cotopaxi and Chimborazo. And then we moved ahead. Aconcagua Goa is the highest peak. Ek aur cheez abhi last mein bataya, connecting the pass between Chile and Argentina, it is known as Usplata. It is killer. So these are the body we have seen, Lake Titicaca between Peru and Bolivia. And this is, I said that it is the highest navigable lake. Is it clear to you? Or mineral wise, ek aur jagah maine baat kiya, wo kewal Brazil. Which one I said that? Brazil. And Brazil mein humne kya dekha? Four important region, what Minas Gerais, and then Rio de Janeiro, Sao Paulo and Santox. Or Minas Gerais is number one in, I said that, iron ore in the Brazil, sabse jyada yahi par hai. Lekin Brazil ko bola jaye to in the world it is second after Australia. Understood it? Ye sare order bata chuka hu main. And then we have seen what I said that kya bataya tha? Some gulfs along the coastal region, Gulf of Guayaquil nearby Ecuador, Argentina ke jagah pe humne bola George Bush aur uska son matti mein khel raha hai, Gulf of San George, and then Gulf of San Matias, and then jahan pe Parana river aa rahi hai wahan par Rio de La Plata estuary, Parana river. Yes or not? Jaise Narmada and Tapi rivers are making estuary, the Parana river is making estuary, and what is the name of this? Rio de La Plata. And then after that Magellan Strait, able to locate connecting Pacific and what, Atlantic. And then ye ek main land of South America, or it is Tierra del Fuego ke beech mein lies karta hai. Fir hum logon ne dekha, I said that kya dekha tha? Rivers Magdalena, Orinoco, Amazon, and its tributaries are right bank, left bank it is Negro, right bank it is Purus, Madeira, Tapajos, Jingu, and Tocantins, São Francisco. Ab aa gaya Parana, and its tributaries are I said that Paraguay and Pilcomayo. And ek aap Uruguay mein jayenge to Uruguay river, and its tributaries are Negro. And then countries along with their capitals, say the countries dekha jaye South America mein, these are French Guiana, Suriname, Guyana, Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Paraguay, Uruguay, Brazil, Chile, Argentina. Yes sir. And we have been able to see their capitals, French Guiana, Cayenne, Suriname, Paramaribo, and Guyana, Georgetown, Gundagaram, and Venezuela, Caracas, Colombia, Gota, Bogota, Ecuador, Quito, Peru, Lima, Lama, and then Bolivia, La Paz or Sucre, and then Bolivia, Boli laga lalu ke pajama ka Sucre hai, and then Paraguay, Asuncion, and then Uruguay, Montevideo, Brazil, Brasilia, and Chile, Santiago, Chile, and Sant, and urgently, what do you need? Buenos Aires. So we have finished with South America.